का मामला बड़ा, क्या करें। कोशिश ही हो सकती थोड़ी बहुत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين صدق الله العظيم. آج ان شاء الله سورة يوسف ہم پڑھ رہے ہیں. سورة يوسف یہ بھی مکی سورتوں میں سے ہیں اور مکی سورتوں میں سے یہ سورہ ہے. اس سورت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اس کو احسن القصص بیان فرمایا ہے. انشاءاللہ اس کے اوپر ہم ابھی بات کرتے ہیں. بڑی ایسے نقطے کے طور پر اس سورے کے بارے میں یاد رکھ لیں کہ اس سورے کا نمبر جو ہے نا یہ 12 ہے. سورے کا نمبر ترتیب میں یہ 12 نمبر ہے اس کا. اس میں رکوع بھی 12 ہیں. اس میں 12 بھائیوں کا تذکرہ ہے, 12 بھائیوں کا قصہ ہے, تو اسے یاد رہنے میں آسانی رہے گی آپ لوگوں. 12 کا نمبر, آیتیں بھی 112 ہو جاتی ہے, ایک کم ہے 111. تو اور 12 بھائیوں کا ذکر آئے گا اس میں. تو اس طریقے سے سورہ یوسف میں جو ہے نا اس سورت کے شان نزول کے متعلق روایتیں ملتی ہیں, جس میں ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ ان لوگوں نے, کچھ یہود نے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام سے یہ سوال کروایا تھا. چونکہ یہ مکی صورت ہے, اس کو ذہن میں رکھنا کہ مکی صورت ہے, اس وجہ سے یہود نے یہ سوال کروایا تھا نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام سے, یعنی ان کے ذریعے سے, قریش کے ذریعے سے, کہ بھائی یہ بتائیے کہ یعقوب علیہ السلام یہ مصر میں تھے, سوری یہ ادھر فلسطین میں رہنے والے تھے, تو پھر موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام, پھر بنی اسرائیل, اور پھر ان کی اولاد جو ہے مصر کیسے پہنچ گئی؟ یہ رہنے والے یہاں کے تھے نا فلسطین کے, تو یہ مصر کیسے پہنچ گئی ان کی اولاد, یعقوب علیہ السلام کی اولاد, بنی اسرائیل مصر کیسے پہنچ گئی, یہ سوال تھا ان کا. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ بھائی کیونکہ اس کا علم سوائے ان کے کسی اور کے پاس نہیں ہے, چونکہ یہ اہل کتاب تھے, ان کو معلوم تھا, اور اس سے وہ یہ چاہتے تھے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کی تصدیق, کہ بھائی آپ سچے نبی ہیں یا نہیں. کیوں کہ اگر آپ اس سوال کا جواب دیں گے تو ہمیں پتہ لگے گا کہ بھائی واقعی آپ سچے نبی ہیں, اور اگر نہیں تو پھر آپ کی حقیقت کھل جائے گی. یہ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرما رہے تھے سورہ یوسف کی, تو وہاں سے ایک یہودی کا گزر ہوا, اس نے تلاوت سنی, بڑا حیران ہوا کہ بھائی آپ یہ کہاں سے پڑھ رہے ہیں, یہ کیسے آپ تلاوت کر رہے ہیں ان چیزوں کی؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بھائی اللہ نے مجھ پہ نازل کی. تو وہ غور سے سنا, اس کو بہت اچھی لگی, جا کے دوسرے یہودیوں کو بلا لایا, ان لوگوں نے بھی سنا, کچھ سوالات کیے, سوالات کے جوابات ملے, تو سارے کے سارے مسلمان ہو گئے, یعنی اس سورت کو سن کر, سورہ یوسف کو. اور پورا چونکہ بہترین اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں تفصیلی ذکر فرمایا ہے. اور اسی طریقے سے روایتیں آتی, بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ نے بھی درخواست کی تھی کہ یا رسول اللہ ہمیں کوئی واقعہ سنائے, کوئی جو ہے نا اچھا ایک واقعہ, کوئی جیسے ہوتا ہے نا کبھی کبھی موڈ ہوتا ہے بڑوں کو بھی کہ چلو آج کوئی کہانی ہو جائے. اکثر بڑوں کو جو ہے نا ٹیسٹ بدل جاتا ہے, ورنہ بات چیت تو وہی ہوتی ہے. چھوٹے بچوں کو کہانیاں سنا دو آپ, بڑوں کو جنوں کے واقعات سنا دیجیے, تو وہی انٹرسٹ لے کے سنتے ہیں. یعنی تو مطالبہ ہوا تھا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے سے جو ہے یہ سورت نازل فرمائی. اور اس سورت کا بھی معاملہ یہ ہے کہ یہی ایک جگہ ہے جہاں پہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ آپ کو ملے گا, اسی ایک سورت میں. باقی دوسری جگہوں پہ یوسف علیہ السلام کا نام آئے گا, ان کا ذکر آئے گا, لیکن واقعے کی تفصیل کہیں نہیں آئے گی, صرف اسی ایک سورت میں آئے گی. اور اس سورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری تفصیل بیان کی ہے, پوری تفصیل. لیکن قرآن کا جیسے مزاج ہے, قرآن غیر ضروری تفصیلات میں نہیں جاتا, کیونکہ قرآن جو ہے نا کتاب ہدایت ہے, اس میں اتنا, اس میں اتنی گنجائش بھی نہیں ہے.
गैर ज़रूरी जो है तफसीलात में नहीं जाता, जो ज़रूरी हिस्से होते हैं कुरान उनको बयान कर देता है। और बाज़ जगह ऐसा होता है कि जो लिंक आपको जो है ना गैर ज़रूरी कहलाते हैं, भाई यहाँ से यहाँ तक पहुँचे, अब आपको ज़रूरत नहीं, आदमी घर से निकला, घर से निकलने के बाद आप ये भी कहेंगे मस्जिद जा रहे थे, उसके बाद कहेंगे मस्जिद पहुँच गए, यानी अब ये चीज़ें जो है ना गैर ज़रूरी कहलाती हैं। वैसे आप स्टोरी को लंबा करना चाहें तो उसके लिए तो ठीक है, जैसा ना बच्चों को सुलाने के लिए अगर आप कुछ चीज़ शुरू करें तो आपको मालूम है कि भाई ये स्टेप भी बताना है, ये स्टेप भी बताना है ताकि देर हो, या वो मकसद नहीं है, या तो हिदायत देना मकसद है। इसलिए कुरान उन स्टोरियों को, उन हिस्सों को जो है ना वहाँ पे हज़फ कर देता है। वो आपको इंशाल्लाह अपने वक्त के साथ साथ पता चलता रहेगा। और ये सूरा जो है ये क्या कहना चाहिए आप, फुल ऑफ लेसन्स, यानी वाक़यात, इस वाक़े में अल्लाह तबारक तआला ने बहुत सी हिदायतें रखी हमारे लिए, बहुत से सबक हैं और बहुत ही ज़्यादा। इसलिए जो है हर आदमी को जो है ना अपने अपने ज़ौक के मुताबिक इसमें से बहुत कुछ मिलता है, लेकिन हमको ये चाहिए कि बस इस पे से हम, क्योंकि ये एक वाक़े की तरह है तो इसी तरह से चलते रहेंगे इंशाल्लाह। आप लोग थोड़ा सा कुछ और गवासी करें कि आप लोगों को भी कुछ मोती हाथ लग जाएँ इसके इंशाल्लाह। तो अब ये देखें, ये सूरत भी शुरू हो रही है किसे, हुरूफ मुक़त्तआत से, अलिफ लाम रा तिलका आयातुल किताबिल मुबीन, कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि हमने ये इस किताब की आयतें जो हक वाज़ करने वाली हैं, इन्ना अनज़लनाहु क़ुरआनन अरबिया, अल्लाह ने फरमाया कि इसको हमने ऐसा कुरान बनाकर उतारा है जो अरबी ज़बान में, ताकि तुम समझ सको, क्योंकि इसके पहले मुखातब कौन है, सहाबा किराम है, और सहाबा किराम की ज़बान क्या है, अरबी है। इस वजह से अल्लाह तआला फरमाते हैं कि हमने इसको अरबी में उतारा है ताकि तुम इसको समझ सको। नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़सस, अल्लाह फरमाते हैं कि पैगम्बर हमने आप पर यह कुरान जो वही के ज़रिए भेजा है उसके ज़रिए से हम एक बेहतरीन वाक़ा आपको सुनाते हैं, अहसनल क़सस। और फरमाया कि जबकि तुम इससे पहले इस वाक़े से बिल्कुल बेखबर थे। अब यहाँ पे जो है ना अल्लाह तबारक व तआला ने शुरू ही के अंदर ये बात बता दी, व इन कुन्त मिन क़ब्लिही लमिन अल-ग़ाफ़िलीन, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इस वाक़े से वाकिफ नहीं थे। इसका मतलब ये है कि इस वाक़े पर इत्तला हो जाना ये आपकी नबूवत की दलील है, ये नबूवत की दलील है आपकी कि भाई हमने आपको ये पूरा वाक़ा तफसील से सुनाया, इससे पहले और कोई ज़रिया ऐसा नहीं था जिससे आप समझ सकते थे इसको। अब उसके बाद यहाँ से वो वाक़ा शुरू होता है। इस वाक़े के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ख्वाबों का बड़ा जिक्र फरमाया, दो तीन ख्वाब आएंगे, उन ख्वाबों का जिक्र आएगा यहाँ पे, और इसी तरीके से फिर उसके बाद इसमें जिक्र आएगा किसका, कुर्ते का भी जिक्र आएगा, यूसुफ अलैहिस्सलाम के कुर्ते का जिक्र आएगा। तो इंशाल्लाह उस मौके पर मालूम हो जाएगा कि उनके कुर्ते ने क्या क्या काम अंजाम दिए। फरमाया कि इत्काल यूसुफ अलैहि ही अब इन रईत अहद अशर कौकबा, अब आप देखते जाएं कि चौथे नंबर की आयत जो बताती है वो ये बताती है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद साहब से ये फरमाया कि भाई मैंने जो है ना देखा कि रई तो अहद आशरा कौकबा, कि 11 सितारे हैं, और वशम्स वल कमर, और सूरज और चाँद, कि उन लोगों ने मुझे सजदा किया। रई तो हम ली साजिदीन, कि वो सजदा कर रहे हैं, ली साजिदीन। अब यहाँ पे जो है ना बहुत, यानी इस आयत के अंदर भी ज़बरदस्त मुफसरीन ने कलाम किया कि भाई क्या मतलब है, कैसे है, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किस तरह उसको ताबीर किया है, ये सारी चीज़ें हैं। इन चीज़ों को छोड़ते हम आगे चलें। अब यहाँ पर एक बात आगे बढ़ने से पहले मालूम होना चाहिए कि याकूब अलैहिस्सलाम के कुल कितने बेटे थे, 12 बेटे थे। उन 12 बेटों में 10 बेटे वो एक बीवी से थे, पहली बीवी से, यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो भाई थे, 10 भाई थे सौतेले भाई, और 2 भाई थे यूसुफ अलैहिस्सलाम, और दूसरा नाम जो आता है बिन्यामीन, ये 2 सगे भाई थे, ये 2 सगे भाई थे, और ये दोनों छोटे थे। तो दूसरे जो 10 भाई थे वो बड़े थे यूसुफ अलैहिस्सलाम से। तो अब उसके बाद यहाँ पे देखें, रायत अहद आशरा कौकबा, आपने जब देखा कि 11 सितारे हैं तो इसका मतलब है कि पूरे 11 भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम को छोड़कर 11 भाई हो गए, और चांद सूरज यानी वालिद साहब और वालदा, ये तो वो आगे चल के इसकी ताबीर आएगी बहुत आगे चलकर, लेकिन ये था मामला। फरमाते हैं कि काल या बने ला तख़्ज़ रुयाक, अब जैसे याकूब अलैहिस्सलाम को इत्तला मिली, याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत की कि बेटे ये ख्वाब जो है ना अपने भाइयों को मत बताना, क्यों भाइयों को मत बताना, फ़यकीदुला का कैदा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या ऐसा ना हो कि तुम्हारे लिए वो कोई साजिश करें, क्यों, क्योंकि वो मालूम था कि ये सोतेले भाई हैं, ठीक है, दूसरी शादी के मसले बार बार दे। ये याकूब अलैहिस्सलाम को जो है ना उन्होंने नसीहत की और फरमाया कि इन शैतान अलिल इंसान अदुव्व मुबीन, के शैतान जो है इंसान का ये खुला दुश्मन है। याकूब अलैहिस्सलाम चूंकि नबी थे और वो अपनी फिरासत से समझ गए कि अल्लाह तबारक व तआला हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को आगे चलकर बहुत ऊंचा मकाम अता फरमाएंगे, इतना ऊंचा मकाम अता फरमाएंगे कि इसकी वजह से जो है ना ये ख्वाब की ताबीर भी आपके जहन में आ गई याकूब अलैहिस्सलाम के,
तो आपने फरमाया कि ऐसा ना हो कि तुम्हारे मकाम को देखते हुए तुम्हारे भाई तुमसे हसद करें, जलन करें और कोई काम तुम्हारे खिलाफ ना कर गुजरें। वकदालिका यजतबीका रब्बुका वयुअल्लिमुका मिन तअवीलिल अहादीस, और इसी तरह तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें नबूवत के लिए मुंतखब करेगा। यानी ये जैसे मैंने अभी बताया कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इससे समझ गए, इस ख्वाब से उनको मालूम हो गया कि भाई, और उसके बाद फरमाया कि वयुअल्लिमुका मिन तअवीलिल अहादीस, और तुम्हें तमाम बातों का सही मतलब निकालना भी सिखा देगा। यानी सही मतलब निकालना यानी ख्वाबों की ताबीर देना। इसी वजह से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को क्या कहा जाता है, ताबीर उरिया के इमाम है, ख्वाबों की ताबीर के ये इमाम है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। अब उसके बाद जो है ना फरमाया वयुतिम मुनियमत वालिक वाला आल याकूब, और तुम पर और याकूब की औलाद पर अपनी नेमत उसी तरह पूरी करेगा जैसे उसने उससे पहले तुम्हारे बाप दादा इब्राहिम और इसहाक पर पूरी की थी। अब ये जो है ना हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने एक इंस्ट्रक्शन दे दिया किसको, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को। और उसके बाद फरमाया इन रब्बक अलीम हकीम, आगे आयत आ रही लकद कान फी यूसुफ व इख्वतिही आयतुल लिसाइलीन। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हकीकत यह कि जो लोग तुमसे ये वाकया पूछ रहे हैं उनके लिए यूसुफ और उनके भाइयों के हालात में बड़ी निशानियां हैं। तो अब यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े के अंदर ये बता दिया आयातुल लिसाइलीन, पूछने वालों के लिए बहुत सी निशानियां हैं। तो अंदाज़ा लगाइए जब अल्लाह खुद जिसके बारे में ये फरमाएं और उसके बाद वो पूरा वाकया बयान किया जाए तो कितने इसमें सबक हमारे लिए होंगे हम अंदाज़ा नहीं कर सकते। तो इसलिए जो है अब यहाँ से आप देखते जाएँ सारा वाक़या, तो आप जो है ना एक इसी पे याद आया, खैर वाक़या पूरा अगर आप सुने तो पता चलेगा कि किसी एक साहब ने जो है ना देखा एक साहब को भाई दस्तर पे खाना खाने में बड़ी तेज़ी से जो भी खाना आता है गायब हो जाता है। तो उन्होंने सोचा कि भाई क्या तरकीब की जा सकती है कि इनको मसरूफ़ किया जाए बातों के अंदर। तो बहुत सोचा, उसके बाद उन्होंने कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या लंबा है, तो उन्होंने कहा कि भाई उनका वाक़या छेड़ते हैं, जरा उनसे पूछते हैं कि भाई वो यूसुफ अलैहिस्सलाम का जरा वाक़या सुनाए क्या हुआ। तो उनसे पूछा तो उन्होंने खाना खाते खाते उसका जवाब दिया। उन्होंने कहा कि कुछ नहीं, वो एक छोटे बच्चे थे, कैद हो गए थे, बादशाह बन के फिर आज़ाद हो गए। किस्सा ख़त्म कर दिया उन्होंने, पूरा किस्सा दो जुमलों में। उन्होंने कहा कि भाई मैं इस वक्त यहाँ मसरूफ हूँ, मुझे ये भी एक तरीका होता है। लेकिन यहाँ जो है ना इंशाल्लाह आपको तफसीलात आती रहेंगी। सबसे पहले जो है ना अल्लाह तबारक व तआला ने बिल्कुल प्यारे अंदाज में एक बात इसमें यह भी बता दी कि भाई अगर कोई वाकया वाकई किसी को बयान करना हो तो वाकया कैसे बयान किया जाता है। इसमें यह भी एक सबक है कि वाकया कैसे बयान किया जाए और उस वाकये से जो इबरतें और नसीहतें निकलती हैं इंसान उसको सामने रखता जाए, और जो गैर ज़रूरी चीज़ें होती हैं उनको आप वैसे ही ड्रॉप करते जाएँ, क्योंकि वो तो काम होता है किसका, नावलों का, कि वहाँ तो जो है ना नावल निगारी के अंदर तो आप करते हैं कोशिशें है करते हैं कि भाई इसको और थोड़ा सा आगे बढ़ाएं और थोड़ा सा इसको दूर तक लेके जाएं, इस तरीके से यहाँ वो बात नहीं मिलेगी। तो अब देखिए भाई क्या कहते हैं, इज़क़ालू लयूसुफ़ वाखू अहब्बू इला अबीना मिन्ना व नहनु उस्बा, ये उस वक्त का वाक़ा जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के उन सोतेरे भाइयों ने आपस में कहा था, क्या कहा था कि यकीनी तौर पर हमारे वालिद को हमारे मुकाबले में यूसुफ और उसके हकीकी भाई बिन्यामीन से ज़्यादा मोहब्बत है। अब देखें यहीं से उन लोगों ने शुरू में आपस में बात करते थे, क्या बात करते थे, हमारे वालिद साहब का मामला कुछ ज़रा अलग लग रहा है कि इन दोनों को अलग ट्रीट करते हैं, हमें अलग ट्रीट करते हैं, किस एतबार से। देखें यहाँ पर भी वही बात है, जो गैर इख्तियारी जो उनकी जो कल्बी मैलान जो है तबीयत की जो मोहब्बत का जो मामला है वो बाद मरतबा होता है। और घरों में आपने ये भी देखा होगा कि इस एतबार से भी होता है कि भाई सबसे छोटे बच्चे होते हैं घर में तो उसे ज़्यादातर तवज्जो होती है, जो सबसे छोटा होता है उसकी तरफ ज़्यादा होती है। अब ये दोनों छोटे थे, अब वो दो तो अपने अपने घरों के हो गए, यानी बड़े हो गए थे सब, इस एतबार से तो उनको जो ये फिक्र होती थी कि भाई क्यों इन दोनों को ज़्यादा चाहते हैं, हमको छोड़ के इन दोनों को ज़्यादा क्यों चाहते हैं हमारे बाप। और फिर दूसरा ये भी था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का मामला ये था कि बड़े ज़बरदस्त खूबसूरती अल्लाह तबारक तआला ने बड़ा हुस्न ने अता फरमाया था, तो उस एतबार से आप देखें तो वो भी जो है एक रीज़न बनता है। और फिर दूसरा ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के अंदर शुरू ही से बचपन से ही ऐसी रुश्द हिदायत के आसार रख दिए थे कि एक बाप जो कि नबी है तो नबी जो है ना अपने बेटे को पहचान गए कि भाई अल्लाह तबारक व तआला इसको भी आगे चल के कोई मकाम अता फरमाएगा। इस एतबार से भी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ मोहब्बत का जो है ना मैलान जो है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का ज़्यादा था। तो और कई वजूहात इन वजह से
हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा मोहब्बत फरमाते थे यूसुफ अलैहिस्सलाम से। तो अभी इन लोगों ने आपस में ये फैसला किया, हब्बू इला अबीना मिन्ना व नहनु उस्बा, और उसके बाद ये कहते हैं कि भाई हालांकि हम उनके लिए एक मजबूत जत्था बने हुए हैं, हम मजबूत जत्था बने हुए हैं का मतलब हम उम्र के लिहाज से, ताकत के लिहाज से हम ज़्यादा हैं, और कभी भी कोई ज़रूरत पड़ती है, कोई काम होता है तो हम अंजाम देते हैं, तो मोहब्बत उनसे ज़्यादा हो रही है हमें छोड़कर। तो उन लोगों को ये हुआ हमसे ज़्यादा मोहब्बत होनी चाहिए। इन नाबाना लफी दलाल मुबीन, तो उन लोगों ने क्या कहा, हमें यकीन है कि हमारे वालिद साहब किसी खुली गलत फहमी में मुबतला है। ठीक है, गुमराही का तर्जमा नहीं किया यहाँ, दलाल मुबीन का मतलब गुमराही होता है, लेकिन यहाँ फरमाते हैं खुली गलत फहमी में, कोई गलत फहमी है जिनको, जिस वजह से इनको चाहते हमें नहीं चाहते ये। अब उन लोगों ने, भाइयों ने क्या किया, आपस में एक तजवीज़ की। एक तरीका ये है कि भाई कैसे हम अपनी अटेंशन अपने वालिद की अपने तरफ कर सकते हैं। इन लोगों ने अपने मुताबिक जो प्लान बनाया वो ये प्लान था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को किसी तरह रास्ते से हटा दिया जाए, ये इनका मकसद था बस, यानी किसी तरह यूसुफ जो है ना रास्ते से हट जाए तो वालिद साहब की पूरी अटेंशन हमारी तरफ हो जाएगी। ये प्लानिंग करने वालों के लिए आइडियाज। तो ये जो उन लोगों की प्लानिंग है, देखें कैसी प्लानिंग है, तो उसके लिए उन लोगों ने क्या किया, दो तरीके बनाए। एक तो उन लोगों ने ये सोचा कि भाई किसी ने कहा कि भाई यूसुफ को हम कहीं कत्ल कर देते हैं, यूसुफ को कत्ल कर दो तो ख़त्म हो जाएगा, मामला ही ख़त्म हो जाएगा। तो दूसरों ने कहा कि भाई या ये कि हम उनको ले आके जो है ना कहीं फेंक के आ जाते हैं, जंगल में ले आके छोड़ के आ जाएंगे, बात तो ये कि नज़रों से हट जाए। तो ये उन लोगों का फैसला हुआ। अब मामला क्या हुआ कि उन भाइयों में से एक भाई ऐसा था उसको थोड़ी सी हमदर्दी थी, तो उसने ये कहा कि भाई ये सब करने की ज़रूरत नहीं, हम कहीं जाके ना कुएँ वगैरह में डाल आते हैं, उस कुएं में छोड़ के आएंगे, अगर कोई आने जाने वाला होगा तो कोई उठा के लेके चला जाएगा, तुम्हारा मकसद तो यूसुफ को जो है ना नज़रों से दूर करना है, कत्ल करने की क्या ज़रूरत है, कत्ल करने की क्या ज़रूरत है, तो वो तो ऐसे ही नज़रों से दूर हो जाएंगे, उनको ले जाके वहाँ छोड़ के आओ, बस ये जो है फैसला हुआ। तो अब अल्लाह तबारक व तआला उसी को आगे बयान फरमाते हैं, उक्तुलु यूसुफ अव इत्रहूहु अर्दन यखलु लकुम। अब इसका हल ये है कि यूसुफ को कत्ल ही कर डालो या उसे किसी और ज़मीन में फेंकाओ ताकि तुम्हारे वालिद की सारी तवज्जो खालिस होकर तुम्हारी तरफ हो जाए। ये अच्छा मालूम है उनको कि गलत काम है, गुनाह का काम है। उसके बाद उन्होंने फौरन कहा वह तकूनु मिन बादी कौमन सालिहीन, और ये सब करने के बाद फिर तौबा करके नेक बन जाओ। ये भी प्लान में शामिल है। तो वह तकूनु मिन बादी कौमन सालिहीन, ये होता है, देखें शैतान जो है ना इसी तरीके से, अल्लाह इन्हें मतलब ये कि उनका कहना ये था कि भाई देखिए कोई भी कबीरा गुनाह हो माफ़ी मांग लेंगे तो अल्लाह माफ़ कर देंगे, और किसी भी गुनाह को अल्लाह माफ़ कर देते हैं शिर्क के अलावा। तो उन लोगों ने कहा कि भाई मौका अच्छा है, वह तकुन मिन बादी कौमन सालिहीन। अच्छा बाज़ हज़रात ने इसका तर्जमा ये भी किया, वह तकुन मिन बादी कौमन सालिहीन, यानी इसके बाद तुम्हारे सारे काम दुरुस्त हो जाएंगे, इसके बाद यानी यूसुफ को कत्ल कर देने के बाद तुम्हारे सारे काम दुरुस्त हो जाएंगे। तकूनु मिन बादिही कौमन सालिहीन, तुम उन लोगों में हो जाओगे कि तुम्हारे सारे काम दुरुस्त हो जाएंगे। अब देखें यह तर्जमा भी, यानी मतलब क्या हुआ कि अब वालिद साहब की तरफ से किसी किस्म का इम्तियाजी सुलूक हमारे साथ नहीं होगा। ये तो ये उन लोगों ने कहा, तो इसके दोनों तर्जमे किए जा सकते हैं और दोनों की गुंजाइश है। अगर आप वो पहला वाला ले लें तो इसका मतलब ये कि क्योंकि एक नबी के घराने में इनकी परवरिश हो रही, नबी की औलाद है, इनको मालूम है कि भाई गुनाह के, ये गुनाह का काम है, ये गलत काम है, उसके बावजूद जो है ना कहा कि भाई करना तो है, जब करना है तो उसका मदावा भी देख लिया, उसकी दवाई भी पहले से तैयार कर ली, तो तैयार दवाई क्या है कि भाई अल्लाह से माफ़ी मांग लेंगे। ठीक है, ये शैतान यही कराता है ना अक्सर, कभी इंसान को ख्याल आ भी जाता है, थोड़ी देर के लिए ठिटक भी जाए इंसान, रुक जाए किसी गुनाह से, तो क्या कहता है, अल्लाह गफूर रहीम है, चलो माफ़ी मांग लेंगे, यानी छोटा सा यही वह तकूनु मिन बादिही कौमन सालिहीन। قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف, अब देखें यहाँ पे जो है ना قال قائل का मतलब उनमें से एक कहने वाले ने ये बात कही। अब यहाँ पे रिवायतों में जो बात आती है उनके बड़े भाई की बात है, ये यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो सबसे बड़े भाई थे, रिवायतों में उनका नाम जो है ना यहूदा बयान किया गया है, और बाज़ रिवायतों में जो है ना रॉबिन भी आता है उनका नाम, रॉबिन रूबिन के लेडीज नाम है या जेंट नाम है वल्लाह वालम। तो ये दो हाँ अच्छा, और रॉबिन आपका, तो बहरहाल दोनों नाम उनके जिक्र किए गए हैं, तो यहूदा ज़्यादातर रिवायतों में आता है उनका नाम।
तो उन्होंने ये कहा था ला तक्तुल यूसुफ, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को कत्ल तो ना करो, अलबत्ता अगर तुम्हें कुछ करना ही है तो उसे किसी अंधे कुएं में फेंक आओ। अंधे कुएं में फेंक आओ का मतलब क्या है कि वो ऐसा कुआं के जो जो ना जिसमें लोग पानी वानी ना हो, जब पानी ना हो तो लोग जो है ना वैसे उसमें ज़्यादातर तो आएंगे नहीं, और अगर पानी होगा तो इसका मतलब वो भी मर जाएंगे उसमें। तो इस वजह से जो अंधा कुआं जो तर्जमा किया गया ना अंधे कुएं में फेंक आओ, और बाद में कहा कि भाई देखो ये बहुत ज़्यादा दूर भी ना हो आबादी से, वो सारी उन लोगों ने प्लानिंग की थी जब भाई लेके चल रहे थे। अब वो रिवायतों में आता है कि वो उनके साथ क्या क्या हुआ, तफसीलात आती हैं कि जब भाई लेके जाने लगे उनके साथ जो हरकतें हुई। तो बहरहाल जो अंधा कुआं का मतलब ये है कि रिवायतों में मालूम होता है कि वो पानी वाला ना हो, अगर पानी वाला होगा तो आप डालेंगे तो वो फिर वही बात होगी, मारने वाली बात हो जाएगी। तो पानी ना हो उस कुएं में लेकिन वो बाहर भी ना आ सके, यूँ कि अगर तुम वहाँ डाल दोगे तो पानी तो होगा नहीं, तो इस तरीके से ताकि कोई काफिला उसे उठा कर ले जाए। अब ये मसला है कि भाई काफिला कैसे उठा कर ले जाएगा अंधे कुएं से, उनका कहना है कि भाई अगर लोकल लोग होंगे तो उनको मालूम है कि ये अंधा कुआं है, लेकिन बाहर से आने वाले को नहीं मालूम होगा कि कुआं अंधा है। वो पानी के लिए जो है ना अपना डोल डालेंगे तो उनको जो है ना कुछ ये हाथ लग जाएंगे, क्या है वो उन लोगों की अपनी प्लानिंग के हिसाब से। अब ये उन लोगों ने प्लान तैयार किया, प्लान तैयार करके आगे वाले साहब के पास आलू या बाना माना गला तमन्ना, भाइयों ने जो ना अपने अब्बा जान से ये कहा कि अब भाई आपको क्या हो गया कि आप यूसुफ के मामले में हम पर इत्मीनान नहीं करते कि ये जो है ना। अब ये सारी चीज़ें हैं कि अगर आप इसकी स्टडी करें ना तो मज़ा आ जाएगा, आजकल की प्लानिंग वगैरह जो होती है और बड़े अंदाज में कैसे कैसे अटैक्स होते हैं। अब ये जो है ना अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि अच्छा ला तमन्ना अला यूसुफ व इन्ना लहू लनासिरून, हालांकि उसमें कोई शक न होना चाहिए कि हम उनके पक्के खैरख्वाह हैं। अब ये जो है ना यहाँ पर ये बात आने से जो है ना ऐसा मालूम होता है कि इससे पहले भी भाइयों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को ले जाने की कोशिश की है, इस वजह से यूसुफ अलैहिस्सलाम को उन पर इत्मीनान नहीं था और याकूब अलैहिस्सलाम को उन पर इत्मीनान नहीं था, और वो कहते हैं कि भाई ले जाने की जरूरत नहीं, छोड़ दो यूसुफ को यहीं पर, यूसुफ को यहीं पर छोड़ दो। अब इसीलिए जो है ना उन लोगों ने सब ने मिलकर कहा कि भाई हम उसके खैर खां हैं, हम उसके जो है ना ये करते हैं, आप उसकी फिक्र ना करें। अरसिल हम आना गदन यरता वला बन्ना लहु हाफिज़ून, कल आप हमारे आप जो है ना उनको हमारे साथ तफरी के लिए भेज दीजिए ताकि वो खाए पिए और खेल कूद करे, और यकीन रखिए कि हम उसकी पूरी हिफाजत करेंगे। और ये जो है ना इन लोगों का यकीन दिलाना खुद एक बात की गमबाजी करता है कि भाई कोई ना कोई इनका प्लान है, ये कह रहे हैं कि हम तो पूरी हिफाजत करेंगे। ठीक है, अब आगे देखें कालनी लहजनुनी अंत था बूबी वाखा पैया कुलहद्दीब, याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम उसे ले जाओगे तो मुझे तो जो ना उसकी जुदाई का गम होगा, एक तो ये कि मुझे उसकी जुदाई का गम होगा, और मुझे ये अंदेशा भी है कि किसी वक्त जब तुम उसकी तरफ से गाफिल हो तो कोई भेड़िया उसे खा जाए। एक यहाँ पर जो है ना एक बात ये बता दी कि याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो कोई हादसा पेश आए ना आए, यूसुफ का मेरी नज़रों से दूर होना ही मेरे लिए जुदाई का सबब है। क्यों कि रिवायतों से ये भी बात मालूम होती है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की वालदा का इंतकाल हो चुका था, फादरात ने यह भी मुफस्सिरीन ने लिखा है कि तो अब फरमाते हैं कि भाई एक निशानी है, उनकी यादगार है, उसको देखकर मैं जो है ना जिंदा हूँ यूसुफ को देखकर, और फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम का यानी इतने महबूब औलादों में से हैं तो उनका जो है ना नज़रों से जुदा होना ही मेरे लिए जुदाई का गम बन जाएगा, इसलिए जो है ना तुम उनको मत भेजना, उनको लेकर मत जाना। और दूसरा ये कि अब याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि भाई ऐसा ना हो कि तुम अपने खेलकूद में लगे हुए हो और जो है ना वहाँ पर भेड़िया उनको खा जाए। भेड़िए का लफ्ज़ क्यों आया, भेड़िए का जिक्र क्यों फरमाया, बाज़ रिवायतों से मालूम होता है कि भाई उस इलाके में भेड़िए ज़्यादा होते थे, तो आपने तज़किरतन उसको फरमा दिया कि भाई कहीं ऐसा ना हो कि भेड़िया बच्चे को लेकर चला जाए। और बाज़ रिवायतों से ये मालूम होता है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने भी ख्वाब देखा था, उस ख्वाब में आपने ये देखा था कि भाई भेड़िए जो है ना हज़रत याकूब यूसुफ अलैहिस्सलाम पर अटैक कर रहे हैं, तो वो ख्वाब आपके जहन में था, तो ऐसा ना हो, तो आपने कहा कि भाई ऐसा ना हो कि कहीं उनको जो यूसुफ को जो है ना भेड़िए जो हमला कर दें और भाई भेड़िए तुम लोग जो है ना अपने कामों में मसरूफ रहो। अच्छा, अब देखें قَالَ إِنِّي لَيَحْزُنُنِي أَن يَقُولُوا دُبَنْتُمْ غَافِلُونَ قَالُوا لَئِنَّ كَلَّ الذِّئْبُ وَنَحْنُ نُصْبَا, भाइयों ने क्या कहा, हम एक मजबूत जत्ते की शक्ल में हैं, अगर फिर भी भेड़िया उसे खा जाए तो हम तो बिल्कुल ही गए गुजरे हुए। यानी मतलब है कि आप इतना भी यकीन नहीं कर सकते, 10 लोगों का मजबूत जवान आदमी और वो एक भेड़िया को डिफेंड नहीं कर सकेंगे, यानी एक भेड़िया तो वैसे ही नहीं आएगा हमको देखकर, कि कैसी बात है कि आप समझते हैं कि हम इतने गए गुजरे हैं। यानी उन्होंने पूरी तरह अपनी ताकत का यकीन दिलाया अब्बा जान को। फलम महबूबी वजमा वही जालू फी गयाबतल, जब फिर हुआ है कि जब वो उनको साथ लेकर गए और उन्होंने ये तय कर ही रखा था कि उन्हें एक अंधे कुएं में डाल देंगे, चुनाचे डाल भी दिया, तो हमने यूसुफ पर वही भेजी कि एक वक्त आएगा कि जब तुम उन सबको जतलाओगे कि उन्होंने क्या काम किया था। अब यहाँ पे जो है ना
ये देखें कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तरफ अल्लाह ने वही भेजी। अब ये वही का भेजा जाना ये वो वही नहीं है जो नंबिया की तरफ आती है, क्योंकि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्र इस वक्त जो बताई जाती है 7 साल की उम्र है, 7 साल के हैं, 7 साल की उम्र में जो ना वही नहीं है। तो वही का आना से मुराद क्या है कि यानी अल्लाह ने किसी जरिए से यूसुफ़ अलैहिस्सलाम तक ये बात पहुँचा दी कि भाई तुमको हम आगे चल के ये होगा। जैसा कि वही आई किसकी तरफ, मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ भी वही आई, और इसी तरह से मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को भी अल्लाह ने वही की। तो वो वही से मुराद वो नबूत वाली वही नहीं है। तो ये जो है ना वही का मतलब अल्लाह की तरफ से एक खुफिया पैगाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भिजाया गया, ये कि आपको घबराने की जरूरत नहीं है, एक वक्त आएगा कि अल्लाह तबारक व तआला आपको कामयाब करेंगे और आप उस मौके पर जतलाएंगे कि भाई तुमने ये हरकत की थी, उन भाइयों को बताएंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि हम नबी अमरम हाजा वह शरून, और उस वक्त उन्हें पता भी ना होगा कि तुम कौन हो, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम को पहचानेंगे भी नहीं उस वक्त, ये जब बताएंगे मौका आएगा उसका। वजह वबा ऐशा यबकून, और रात को वह सब अपने बाप के पास रोते हुए पहुँच गए। अब ये ड्रामा शुरू हो गया यहाँ से कि उन लोगों ने प्लान बनाया था और प्लान के मुताबिक जो आगे कालू याबाना इन्ना धाबना, कहने लगे अब्बा जी यकीन जानिए हम दौड़ने का मुकाबला करने चले गए थे और हमने यूसुफ को अपने सामान के पास छोड़ दिया था, इतने में एक भेड़िया उसे खा गया, और आप हमारी बात का यकीन नहीं करेंगे चाहे हम कितने ही सच्चे हों। ये जुमला ज़रूरी था देखें, क्योंकि ये जो है ना आप पूरी एफबीआई की स्टडी कर लेंगे जो है ना, ये आपको मालूम हो जाएगा कि जो इस तरह के केसेस होंगे ज़रूर ये जुमला ऐड होगा उसमें, क्योंकि आदमी को मालूम है कि भाई वहाँ पे कहीं पोल ना खुल जाए तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत बनाने की कोशिश करता है बात को। सच्चा आदमी तो वैसे ही बोल देगा कि भाई नहीं मैंने किया ही नहीं, वो बोलेगा मैंने किया ही नहीं, आपको यकीन नहीं आ रहा, आपको फलाने से पूछवाऊँ फलाने से पूछवाऊँ, यानी वो चार बातें और उसमें ऐड कर देगा जहाँ उसकी ज़रूरत नहीं होगी। तो ये भी जो है ना इन लोगों ने क्या किया, अब अब्बा जान के सामने आके कहा कि भाई देखिए अब बेहतरीन प्लान भी देखिए कैसा है कि हम लोग खेलकूद में लगे हुए थे, भाग दौड़ कर रहे थे और ये रनिंग का मुकाबला हो रहा था, कौन आगे जाता है कौन पहले आता है, हम लोग भागते हुए उधर गए, सामान के पास यूसुफ को बिठाया था, भेड़िया आ गया और वो जो है ना यूसुफ अलैहिस्सलाम को मामला ये हो गया। फ़ाकल वमान तभी मुमिन लेना वलकुन्ना सादिकीन, और आप जो है ना हमारी बात का यकीन नहीं करेंगे चाहे हम कितने ही सच्चे हों। अब उसके बाद उन लोगों ने प्लान के मुताबिक क्या किया, वजा आला कमीस ही बिदमिन कदिब, और यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज पर जो है ना झूठ मूठ का खून भी लगा कर ले आए, झूठ मूठ का खून भी लगा कर ले आए, क्योंकि प्लान था पहले से तो बताना था तो ये ले आए। तो बाद रिवायतों से ये बात भी सामने आती है कि जब वो कुर्ते के ऊपर खून लगा कर लाए तो याकूब अलैहिस्सलाम ने कुर्ते को देखा और आपने फरमाया कि भाई अच्छा बड़ा अक्लमंद भेड़िया था कि भाई उसने यूसुफ को खा लिया और कुर्ते को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, यानी कुर्ता फटा हुआ नहीं था कहीं से, कुर्ता सही सालिम है, कुर्ते के ऊपर खून लगा के रखे भाई भेड़िए ने खा लिया कि कुर्ता कहीं से फटा नहीं। अब वो अल्लाह के नबी है, इतनी फिरासत तो अल्लाह ने दी कि भाई आदमी देख के समझ गए कि भाई अब ये लोग जो है ना बहानेबाजी कर रहे हैं और जो है ना इन्होंने यूसुफ के साथ कोई ऐसा मामला किया है जिसकी वजह से जो है अब वो अच्छा قال بل سولت لكم انفسكم امرا, देखे फौरन ने फरमा दिया वो जुमला हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने, उनके वालिद ने कहा बल्कि तुम्हारे दिलों ने अपनी तरफ से एक बात बना ली है, यानी तुमने ये प्लान किया है, तुम्हारा ये प्लान तुम्हारा घड़ा हुआ प्लान है, फसबर उन जमील, अब मेरे लिए तो बस सब्र ही बेहतर है, यानी अब तो मैं सब्र ही कर सकता हूँ अल्लाह की तरफ से, वल्लाहुल मुस्तान वाला मा तसिफून, और जो बातें तुम बना रहे हो उन पर अल्लाह ही की मदद दरकार है, यानी अल्लाह ही की मदद मैं चाहता हूँ, क्योंकि भाई जो तुम कुछ प्लान बना रहे हो पता तुमने जो प्लान बताया है उसके हिसाब से यूसुफ अलैहिस्सलाम, एक तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने याकूब अलैहिस्सलाम को तसल्ली दे दी कि भाई यूसुफ मरे नहीं है, एक तरफ तो तसल्ली हो गई क्योंकि कुर्ता देखा आपको अंदाजा हो गया कि कुछ गड़बड़ है, अभी गड़बड़ कैसी है उसकी डीप में जा नहीं सक रहे क्योंकि अब जिससे भी पूछेंगे सब वही है, सारे के सारे वही हैं, सब प्लान पे मुत्तहिद हैं, तो आप एक ही बात बोलेंगे सब। तो इस वजह से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई फसबरुन जमील वल्लाहुल मुस्तान वाला मा तसिफून, मैं अल्लाह के हवाले करता हूँ अपना मामला। अब उसके बाद यहाँ से कहानी दूसरा रुख लेती है कि भाई याकूब यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ क्या हुआ, वजह सय्यारतुन फारसल वारिदहुम फअदला दलवा, अब दूसरी तरफ जिस जगह उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला था वहाँ एक काफिला आया, काफिले के लोगों ने एक आदमी पानी लाने के लिए भेजा और उसने अपना डोल कुएं में डाला, तो वहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम को देख कर पुकार उठा कि लो खुशखबरी सुनो ये तो एक लड़का है। यानी अब यहाँ पे जो है ना रिवायतों में आता है कि जब वो पानी के लिए उसने कुएं में डोल डाला तो डोल डाला तो अब वो यूसुफ अलैहिस्सलाम उसमें चढ़ गए, डोल आया तो चढ़ गए तो खींच के जो उसने बाहर निकाला तो पानी के वजह यहाँ तो जो है ना एक बच्चा निकल आया, और बच्चा भी कैसा, इतना हसीन तरीन इतना खूबसूरत तरीन बच्चा, तो आदमी देखे तो वैसे ही जो है ना काल या बुशरा हादा गुलाम, उसने जोर से आवाज़ लगाई कि भाई अरे खुशखबरी ये तो जो है ना वो गुलाम से मुरादे कि उनका वो गुलाम
कि इसको बेचेंगे हम तो पैसे मिलेंगे, हमें हमें तो लॉटरी हाथ लग गई, तो भाई भाई तो बहुत अच्छी कीमत में बिकेगा। तो अब ये जो है उसने ये आवाज़ लगाई, अब ये काफिला आ रहा था, तो काफिला चूंकि वहां से गुजर रहा था तो इस वजह से अब ये काफिला जा रहा था मिस्र की तरफ। ये तो अब ये देखो फारसल वारिदम फजलात वकाल बिशालम असर रूह बिदा, और काफिले वालों ने उन्हें एक तिजारत का माल समझ कर छुपा लिया। तिजारत का माल समझ कर छुपा लिया का मतलब क्या है कि उन लोगों ने कहा कि भाई इनको साथ रख लो, छुपा लो, कैंसर को आके क्लेम ना कर दे कि भाई ये तो हमारा बच्चा है, ये तो हमारा फलाना है। इस तरीके से जो उन्होंने उसको छुपा लिया कि भाई इसको हम बेच देंगे आगे चल के, तिजारत का माल है। वह असर बिदा वल्लाह वालिम बिमा मिलून, अल्लाह जानते हैं कि लोग जो कुछ कर रहे थे। उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं कि वह शराहु बिथमन बसिन दराहिम मादूदा, और फिर उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहुत कम कीमत में बेच दिया जो गिनती के चंद दिरहमों की शक्ल में थी, जो गिनती के चंद दिरहमों की शक्ल में थी, और उनको यूसुफ से कोई दिलचस्पी नहीं थी। अल्लाह क्या फरमाते हैं वह कानूफी ही मिन ज़ाहिदीन, उनको यूसुफ से कोई दिलचस्पी नहीं थी, उनको तो माल चाहिए था बस, उनको तो माल मिल गया, यूसुफ से कोई मतलब नहीं था उनको। अब यहाँ पे जो है ना दो बातें हैं कि वह शराहु बिसमन बख्सिन दराहिम मादूदा, उन्होंने उनको बेच दिया। किसने बेचा कि ये जो काफिले वाले थे, ये काफिले वाले जहाँ जा रहे थे वहाँ जाकर अपनी जगह पर जाकर उन्होंने उनको बेच दिया, ठीक है। और एक इसमें तफसीर ये भी आती है कि वो जो उनका बड़ा भाई था ना यहूदा यूसुफ अलैहिस्सलाम का, वो जो है ना खबरगिरी रखता था, रोज चेक करता था आके कि भाई यूसुफ हैं कि चले गए, हैं कि चले गए। तो एक मरतबा आया इसी तरह, अच्छा ये भी आता है रिवायतों में कि वो खाना वगैरह भी पहुंचाता था, वो थोड़ी हमदर्दी थी उसको अपने भाई से। तो वो जो है आके देखा उसने उस दिन, वो यूसुफ नज़र नहीं आ रहे, वो परेशान हुआ कि भाई यूसुफ कहाँ है। अब वो सब भागे दौड़ते हुए, सब ने मिल के तलाश किया तो वो काफिले वाले मिले, तो काफिले वालों को उन्होंने पकड़ा कि भाई कहाँ है, तो कहा कि भाई अब वो समझे कि भाई गया ये माल। तो उन्होंने कहा कि ये तो हमारा भागा हुआ गुलाम है, ये हमारा गुलाम है। तो उन लोगों ने क्या किया कि उन लोगों ने उससे काफिले वालों से डील कर ली, चलो हम तुमको जो है ना बेच देते हैं तुम्हारे हाथ, जब ये भागने की इसकी आदत है, ज़्यादा हमारी ज़रूरत नहीं है, तुम ही ले जाओ इसको, बेच देते हैं तुम्हारा। तो अब काफिले वालों को भी इत्मीनान हो गया कि भाई अब ये चुराया हुआ नहीं है, हमने इसको ख़रीदा है। तो इन लोगों ने क्या किया कि उसको बेच दिया। इन लोगों ने क्यों बेचा कि भाई ये मेक श्योर करने के लिए कि अब ये छोड़ कर ना जाए यहाँ पे इसको अपने साथ लेके जाए, और उसका मकसद ये था उन लोगों का कि भाई किसी तरह यहाँ से चले जाएँ, अब ये साथ लेके चले जाएँ। तो इन भाइयों ने उन काफिले वालों के हाथ से बेच दिया, वो शराहु बिसमन बख्सिन दराहिम, कुछ चंद सिक्के ले लिए, और उसके बाद उन्होंने कहा कि वकानू फी मिन ज़ाहिदीन, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं था इसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम में, उनका मकसद ये था कि भाई यहाँ से वो चले जाएं। अच्छा वो बात यहाँ पे हुई, और दूसरी तफसीर क्या थी कि इन काफिले वालों ने वहाँ जाकर मिस्र में यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेच दिया। अच्छा इसमें जो है तौरात, सॉरी इनकी जो तफसीलात वाली जो किताब है इनकी, कौन सी इंजील तौरात वगैरह जो भी इनकी जो है वो क्या है, उसमें क्या बताया गया, उसमें भी ये भाइयों के जो वो जिक्र है इसमें कि भाइयों ने बेचा, उसका जिक्र है, दोनों इसमें मौजूद है। तो खुलासा इसका ये है कि भाई मकसद ये था कि वो दूर चले जाएं बस, बाइबल के लिहाज से उनके। वकाल अल्लज़ी में मिस्र इमराती ही, और मिस्र के जिस आदमी ने उन्हें ख़रीदा उसने अपनी बीवी से कहा कि इसको इज्जत से रखना, मुझे ऐसा लगता है कि ये हमें फ़ायदा पहुँचाएगा या फिर हम इसे बेटा बना लेंगे। अब यहाँ पर भी देखें अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि अब वो कहानी यहाँ से शुरू हो रही है, प्लान के मुताबिक हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र पहुँचते हैं, और मिस्र के अंदर जो है ना, मिस्र के बाजार में आपकी जो है ना बोली लगाई जाती है, और बोली जब लगाई गई तो फिर वहाँ पे जो है जो ख़रीदार कौन था, वो अज़ीज़ मिस्र कहलाता है। अज़ीज़ मिस्र जो है ना उस वक्त वज़ीर ख़जाना था उस ज़माने का, तो अज़ीज़ मिस्र ने जो है ना उसको ख़रीद लिया यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को, और जब उसने ख़रीदा, ख़रीदने के बाद जो है ना अपने घर वालों को नसीहत की कि भाई देखना ज़रा इनका खास ख्याल रखना, और ये जो है ना देखने से यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ऐसे थे कि जो देखता उन पर हो जाता कि भाई अल्लाह क्या चीज बनाई है, यानी इस तरह जो है बहुत अल्लाह ने हुस्न अता फरमाया था। तो अब यह है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का मामला सब ताकीद वकीद कर दी, और कहा कि भाई हो सकता है ये आगे चल के हमारे काम आए, या अगर नहीं तो कम से कम हम इनको जो है ना अपना बेटा बना लेंगे, कम से कम इनको हम अपना बेटा बना लेंगे। प्लान तो कुछ और था। तो अपना बेटा बनाने का जो है ना उन्होंने कहा, और कहा कि भाई अगर कुछ नहीं तो नहीं, ये हमारे काम आएगा, या तो बेटा बना ले, क्योंकि उनके यहाँ औलाद नहीं थी। और अल्लाह तबारक व तआला जो है ना प्लान बनाते हैं, और ऐसे प्लान अल्लाह के होते हैं कि देखें कि वहाँ भी मूसा अलैहिस्सलाम को जब फिरौन के दरबार में पहुँचाना था तो अल्लाह तबारक व तआला ने क्या किया, वहाँ उसको भी औलाद नहीं दी,
उसकी अपनी औलाद होती तो फिर वो इधर तवज्जो नहीं करता, फिर ठीक है अपनी। तो अल्लाह तआला ने औलाद की मोहब्बत तो दिल में रखी है लेकिन औलाद नहीं दी, तो यहाँ भी यही मामला है। औलाद की मोहब्बत तो है फितरी तौर पर, मगर एक चूंकि दिल में वो नहीं है, वो यानी औलाद नहीं है यहाँ पे, तो अब ये जो है ना एक जरिया बन गया हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वहाँ जाने का। अच्छा ये जो है ना यहीं से आप देखते चले, कुरान ने जो है ना दूसरी तफसीलात खारिज हजफ कर दी, बस अब ये पहुंचे वहां जाके वो हुआ, बोली लगी या खरीदे गए, ये सारा कुछ हुआ। अल्लाह फरमाते हैं कि वकदालिक मक्कन्ना लियूसुफ़ फिल अर्ध, इस तरह हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को ये सरजमीन में जो है ना कदम जमा दिए, कदम यहाँ पे हम जमा दिए। वलिनुअल्लिमहु मिन तअवीलिल हदीस, ताकि उन्हें बातों का सही मतलब निकालना सिखाएं। और फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने बातों का सही मतलब निकालना, तअवीलिल हदीस, इसी तरह ख्वाब की सही ताबीर, बातों का सही मतलब, यानी कोई फैसला भी करना, कोई झगड़ा वगैरह हो जाए तो उसकी तह तक पहुँचना बात की, वो जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने सिखा दिया था। वल्लाहु ग़ालिबुन अला अम्री वलकिन्ना अक्सरन नासि ला यअलमून, और फरमाते हैं अल्लाह तबारक व तआला कि अल्लाह को अपने काम पर पूरा काबू हासिल है लेकिन बहुत से लोग जो है ना इस बात को जानते नहीं है। अब उसके बाद फरमाया कि वलम्मा बलग़ अशुद्दहु आतैना हुक्मा व इल्मा, और जब यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी भरपूर जवानी को पहुंचे तो हमने उन्हें हिकमत और इल्म अता किया, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम पलते रहे बढ़ते रहे उसी घर के अंदर, और जब आप जवान हुए बड़े हुए तो अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि हमने उन्हें हिकमत और इल्म अता किया, और जो लोग नेक काम करते हैं हम उनको इसी तरह बदला देते हैं, यानी अल्लाह तआला फरमाते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह उनको बदला देते हैं। वरावदतु लती व फी बैती अन नफसी व गल्लकत अलअबवाब, अब चाहे यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी जवानी तक पहुंचे, जब जवानी तक पहुंचे यूसुफ अलैहिस्सलाम तो यहां अल्लाह तबारक तआला ने जो है एक या अब यहां से दूसरा रुख लेता है ये किस्सा, और ये रुख ऐसा है यहां से बिल्कुल गोया के टर्न हो रहा है। तो अब यहां तक तो बता दिया कि उनके घर में पलते रहे बढ़ते रहे और जवान हो गए, जब जवान हो गए तो ये जवानी का इम्तिहान यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर आया। और फरमाया वरावदतु लती व फी बैतिहा, और जिस औरत के घर में वो रहते थे उसने उनको वरगलाने की कोशिश की और सारे दरवाजों को बंद कर दिया और कहने लगी आ भी जा। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह की पनाह, वो मेरा आका है, उसने मुझे अच्छी तरह रखा है, सच्ची बात यह है कि जो लोग जुल्म करते हैं इन्हें फलाह हासिल नहीं होती। अब ये जो है ना यहाँ पे उसका वाकया जिक्र किया गया, वो जो अजीज मिस्र जिसके घर में आप रह रहे थे उसी की बीवी ने जो है ना, चूंकि जाहिर है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न और यूसुफ अलैहिस्सलाम की जवानी और यूसुफ अलैहिस्सलाम का वहां पर होना, रात दिन सामने होना, यानी मतलब ये कि और जो है ना इस औरत का एक तरह से उसके उनके ऊपर हुकूमत वाली होना, हाकिमा थी ना वो, तो क्योंकि जो हुक्म दिए वो पूरा करना, तो उसको तो ये ना कोई मसला नहीं था। वो ये देख कर भी जो है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वो दीवानी हो चुकी थी, तो अब वो ये चाहती थी कि वे किसी तरह से ये गलत काम हो यूसुफ अलैहिस्सलाम के जरिए, तो उसने जो है ना कोशिश की। और ये कोशिश के अंदर भी देखें, ऐसा नहीं कि उसने सिर्फ ऐसी ही कोशिश की, कोशिश के अंदर भी पूरी, अगर आप रिवायतों में जाए तफसीलात में जाए तो मालूम होता है कि भाई उसने दरवाजे बंद किए, दरवाजों के अंदर भी सारे दरवाजे, कई दरवाजे थे जो उसने बंद किए, और बंद करके उसके बाद उसने कहा कि अब यहाँ कोई देखने वाला नहीं है, अब किसी को इत्तला नहीं होगी, कोई हमारी इस हरकत पर जो है ना बाखबर नहीं हो सकता, आ जाओ। तो अब ये क्योंकि अब उसकी कितने अरसे से ख्वाहिश रही होगी, कितने दिन से उसका ये दिल में पकड़ा होगा ये लावा, तो उसने जो है ना इस तरीके से प्लान किया और प्लान करके यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो है ना ये किया। अब इसके बारे में भी रिवायत में तफसीलात आती हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस मौके पर क्या फरमाया, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा कि भाई जो है ना जो मैं क्या कहूं, मैं तो मजबूर था, यानी मैं तो महकूम था, मेरी तो बात सुननी थी, मैं तो कुछ नहीं कर सकता, यानी इस तरीके के कोई उज़्र नहीं पेश किए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो अपनी मकदूर भर कोशिश हो सकती है कि भाई इस गुनाह से बचने का इस पर इस वक्त मेरे जिम्मे क्या है, मैं क्या कर सकता हूं, इस गुनाह से मैं कैसे निकल सकता हूं, उसके लिए आपने कोशिश की। यानी आप बैठे बैठे भी तो कह सकते थे ना, इतने दरवाजे मैं देख रहा हूं बंद हो गए, मैं खुद बंद करके आ रहा हूं, तो कह सकते थे नहीं, दरवाजों को लॉक भी है, सब कुछ है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो किया वो रिवायत में आता है कि आप वहां से भागे, यूसुफ अलैहिस्सलाम वहां से भागे। अच्छा, वो भागने से पहले देखें आप ये जो मुकाबला बातचीत हो रही है, और बातचीत में यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहले उसको रीजनिंग दी, उसको समझाया कि भाई ठीक है तो जज्बात से मगलूब हो रही है, लेकिन आपने उसको समझाया। काला माअदल्लाह, सबसे पहले तो फरमाया कि भाई मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ, ये गलत काम है, ये अल्लाह की मैं पनाह चाहता हूँ सबसे पहले, क्योंकि जाहिर है कि नफ्स और शैतान का मामला ऐसा है कि जब आदमी अल्लाह की पनाह में आ जाए तो अल्लाह तबारक व तआला उससे किसी भी गुनाह से अल्लाह हिफाजत फरमा लेंगे, लेकिन यह है कि आदमी सच्चे दिल से जो है अल्लाह की पनाह मांगे।
इन्नहु रब्बी अहसन मथवाई, इन्नहु रब्बी अहसन मथवाई के अंदर यह ना दोनों मतलब बयान किए गए। रब्बी से क्या मुराद है? रब्बी से मुराद यह है कि ये मेरा रब है, रब है से मुराद यह है कि वो या तो अजीज मिस्र की तरफ इशारा फरमा रहे हैं या ये कि अल्लाह की तरफ इशारा है, दोनों यहां पे मुराद लिए गए हैं। बाद मुफस्सिरीन ने यह बयान फरमाया, बाद मुफस्सिरीन ने बयान फरमाया, फरमाया कि भाई देखिए इन्नहु रब्बी का मतलब यह है कि जिसने मेरा ठिकाने का इंतजाम किया, मेरे रहने सहने का इंतजाम किया, ये मेरा रब है। और दूसरा यह कि वो रब यानी अल्लाह, दोनों यहां पे मुराद लिए गए हैं। इन्नहु रब्बी अहसन मथवाई, जिसने मेरा ठिकाना अच्छा रखा है, अच्छी तरह मुझे रखा है। तो यानी अब जब उसने मेरे साथ ये सुलूक किया है तो मैं उसी के घर में खयानत करूं, ये नहीं हो सकता। ये जो ना हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसको समझाया और समझाने की कोशिश की, लेकिन ये है कि उसको, वो तो उसने सारा प्लान किया हुआ था, उसको ठाना हुआ था, और जब एक जुनून जब इस तरह का सवार हो जाता है उस वक्त आदमी को कुछ और चीज नजर नहीं आती, और खासतौर पर इस तरह का जुनून हो जाए तो इसलिए जो है ना फरमाते आगे, तो वो जो रिवायतों का मामला है उसको भी जहन में रखें, यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो मैंने बताया जो आता है रिवायतों में कि आप जब भागने लगे, दरवाजे के पास पहुंचे, दरवाजा खुल जाता है, फिर उसके बाद भागे दूसरे दरवाजे पर पहुंचे तो वो दरवाजा खुद ब खुद खुल जाए। तो यहां से जो है ना अल्लाह तबारक व तआला एक बात और हमें बता दी, ये रिवायतों को अगर आप ले लें तो इससे मालूम होता है कि भाई आप अपनी मकदूर पर कोशिश कर लें, असबाब अल्लाह बनाएगा, असबाब अल्लाह बनाएगा। मैं इसकी उमूमन मिसाल देता हूँ, जैसे कि आमतौर पर जब हम किसी रोड पर जा रहे होते हैं जंगल में, या कभी सड़क ऐसी जा रही होती है, तो आपको क्या लगता है? आप दूर तक देखें तो थोड़ी देर के बाद लगता है कि भाई रोड खत्म है, क्योंकि वह आसमान लगता है कि भाई वहाँ नीचे आ गया गोल, अब वहाँ पर रास्ता खत्म है। अगर आप यहीं बैठ के अगर आप कहेंगे भाई वहाँ तो रास्ता ही खत्म है, जाके क्या करूँ मैं, तो आप कभी भी कहीं नहीं पहुँचेंगे। लेकिन आप चलते रहें तो आपको और आगे मिलेगा, फिर और आगे मिलेगा, मतलब वो नेवर एंडिंग वाली बात है। लेकिन वो दूर से जब आप देखेंगे तो ऐसे होगा, तो इसलिए आदमी अपनी कोशिश कर ले वहां पहुंच जाए, पहुंच के देखे अच्छा नहीं और है रास्ता, तो और है रास्ता, यही है मामला। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी कोशिश की। अब उसके बाद फरमाते हैं वलकद हम्मत भी, सच्ची बात ये, अच्छा उस औरत ने तो वाजे तौर पर यूसुफ के साथ बुराई का इरादा कर लिया था, वह हम्म भी अला और रहा बुरहाना रब्बी, और यूसुफ के दिल में भी उस औरत का ख्याल आ चला था अगर वो अपने रब की दलील को न देख लेते, अगर वो अपने रब की दलील को न देख लेते। अब यहां पे जो है ना मुफस्सिरीन ने बड़ी जबरदस्त इन चीजों की बड़ी तफसील बयान की है, बहुत लंबी उस पर यानी बात हुई है, क्योंकि सूरह यूसुफ एक ऐसा सूरह है जिसके ऊपर जो है ना मुस्तकिल किताबें लिखी गई है, वॉल्यूम लिखे गए मुस्तकिलन सिर्फ इसी सूरह पर, इस सूरह की तफसील के ऊपर, यानी इतने इसमें सबक और इतनी हिकमतें और इतनी नसीहतें और इतनी बातें इसमें है सूरह यूसुफ के अंदर। अब यहां पर जो है ना हम्मत, ये जो है ना दोनों तरह इस्तेमाल हुआ है कि कहीं जो है ना गुमान के माने में और कहीं यकीन के माने में, लफ्ज एक ही है हम्मा, हम के माने गुमान के आते हैं और वो हम के माने जो एक बात जगह यकीन के भी आते हैं, तो अब वो दोनों तरह इस्तेमाल हुआ है। तो यहां कुरान ने जो है ना उसके हक में जो इस्तेमाल किया है वो हम्मत, वो जो है ना यकीन के माने में, और यहां पे जो है ना हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो माने में इस्तेमाल किया हम्म बिहा लौला अर्रा बुरहान रब्बी, हाँ इनको भी जो है ना इसका गुमान हो चलता अगर ये अल्लाह की तरफ से कोई दलील ना देख लेते। ये अब यहां पर जो है ना बाज़ हज़रात ने जो है ना इसके दूसरी तरह तशरीह की है, वो कैसे तशरीह की है? उन्होंने फरमाया कि भाई उसने तो इरादा कर लिया था, उसका तो कस्द था और उसने सारे असबाब इख्तियार किए थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम का मामला ये था कि आप भी जवान हैं और ये जो है ना तकाजा इंसानी फितरत है, तो ये ख्याल तो आपके जहन में आया, ख्याल तो आया बहसियत इंसान होने के फितरी तौर पर ख्याल तो आया, लेकिन महज इस ख्याल के आने की वजह से इंसान जो है ना गुनाहगार नहीं हो जाता। महज ख्याल के आ जाने से, ख्याल के बाद ये कि भाई आपके कदम किधर उठते हैं, आपका अमल क्या होता है उसके बाद। जैसे कि अगर आपको आदमी रोजा रखे और वो शदीद गर्मी के दिन हो और बाहर काम वाम भी करे बेचारा और जो है ना घास वास काट के फिर जो है ना अभी फारिग हुआ है, फिर अब इतनी धूप के अंदर अब उसको जो है ना सामने ठंडा पानी नजर आए, तो एक फितरी तौर पर आदमी का मैलान तो उस तरफ होगा, हाँ काश के यार आज रोजा नहीं होता, तो मैं मतलब फितरी तौर पर इंसान का एक मैलान होता है, महज उस मैलान की वजह से उसका रोजा नहीं टूट जाता या रोजे पे कोई असर नहीं पड़ता। तो इसी तरीके से यूसुफ अलैहिस्सलाम के दिल में महज ख्याल आ गया, अगर वो ख्याल आ जाए तो उसकी वजह से जो है ना कोई नबूवत के उस पर कोई असर नहीं पड़ता। और दूसरा ये कि एक तरह से ये ज्यादा बल्कि मजबूती की दलील है कि भाई आपको ख्याल भी आया उसके बावजूद अल्लाह का ध्यान करके आप रुक जाए, ये तो असल मर्दानगी है कि भाई आदमी को जो है ना गुनाह का तकाजा भी है दिल में, लेकिन अल्लाह को याद करते हुए, अल्लाह के अजाब को सोचते हुए, अल्लाह की अजमत को सोचते हुए इंसान उससे रुक जाए। ये
तो इस एतबार से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो है ना वहां पे जो है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम रुक गए और अल्लाह तआला फरमाते हैं कि लौला अर्रा बुरहान रब्बी, अगर वहां पे दलील न देख ली जाती। अब वो क्या दलील थी, अल्लाह की तरफ से उन्होंने क्या दलील देखी, इसके बारे में जो है ना कुरान में कोई बात आती है न हदीसों में, सही हदीसों में कोई जिक्र मिलता है। लेकिन एक मुफस्सरीन ने कुछ बातें बयान की हैं, किसी ने कहा कि भाई हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की शबाहत आपके सामने आ गई थी, आपका चेहरा जो है ना आपके सामने कर दिया गया था और जो है ना हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने आपको देखा समझाया। बाद हजरत कहते हैं कि भाई अल्लाह की तरफ से दलील के आ जाने का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक तआला ने खुद उन पर यह चीज वाज़े कर दी, उनके दिल में यह बात डाल दी कि भाई ये गलत काम है। और चूंकि अभी अल्लाह ने फरमाया ना आतैना हुक्म व इल्मा, हमने उनको जो ना हिकमत और इल्म अता किया था, ये खुद इतनी बड़ी दलील है अल्लाह की तरफ से कि भाई अल्लाह की तरफ से हिकमत का अता हो जाना वो सबब बन गया उनके गुनाह से रुकने का। ठीक है, तो अब्बास हजरत ने किसी ने कहा कुछ, किसी ने कहा कुछ, बहुत सी जो ना बातें यहां पर आती हैं। और दूसरा एक बात यहाँ पे रिवायतों में ये भी आता है कि भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जब उसने ये मामला किया तो उस वक्त उसने जब दरवाजे वगैरह सारे बंद कर दिए, सारे दरवाजे बंद करने के बाद उसने क्या किया, आखिर में उसका एक वहां पे एक बुत रखा हुआ था तो उसने बुत के ऊपर कपड़ा उड़ा दिया। उसका जो नाम बयान किया जाता है वो जुलेखा, अजीज मिस्र की बीवी का जो नाम बयान किया जाता है वो जुलेखा, तो उसने जो है ना बुत के ऊपर कपड़ा उड़ा दिया। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम देख रहे थे कि भाई ये क्या है, ये क्या क्या, तो बोले नहीं ये तो, उसने बताया कि भाई मेरा खुदा है जो उसको कपड़ा उड़ा होगा तो क्या होगा तो बोले वो ना देखे, बोले मेरा खुदा तो देख रहा है बोले मेरा खुदा तो देख रहा है, तेरा खुदा नहीं देख सकता होगा मगर मेरा खुदा तो देख रहा है। वैसे यानी कैसे इस्तेलाल जो है ना आपने जो है किसी भी तरीके से जो है ना ताकि उसके जहन में ये बात जो है कदालिक लिनसरिफ अनसू अवल फाशा, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं हमने ऐसा इसलिए किया ताकि उनसे बुराई और बेहयाई का रुख फेर दें। अब देखें कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि बुराई और बेहयाई को हम यूसुफ अलैहिस्सलाम से फेर दें, यूसुफ अलैहिस्सलाम से बेहयाई को फेर दें, ये नहीं फरमाया कि यूसुफ को बुराई से फेर दें। ताबीर का फर्क देखें आप, अगर दूसरा वाला होता कि हम यूसुफ को बुराई से फेर दें तो क्या मतलब है, यूसुफ ने इरादा किया था, यूसुफ इस काम के लिए तैयार हुए थे। अल्लाह फरमाते कदालिक लिनसरिफ अनहुसू, कि हमने यूसुफ से ये चीज़ दूर कर दी, हमने यूसुफ से जो है ना बेहयाई के काम को दूर कर दिया, यानी मतलब ये कि उनका इरादा नहीं था लेकिन हमने दूसरी तरफ से जो आपको प्रेशर आया था उसको भी हमने दूर कर दिया। कदालिक लिनसरिफ अनहुसू अल्फाशा इन्नहु मिन इबादिना अलमुखलसीन, इसलिए कि बेशक हमारे मुंतखब बंदों में से थे। और दूसरी बात यह है कि भाई देखें मुखलसीन, मुखलस किसको कहा जाता है, मुखलस के माने आते हैं, एक तो होता है मुखलस इखलास वाला, मुखलस का मतलब होता है सेलेक्टेड, चुनिंदा, हैंड पिक जिसको आप कहें मुखलस, यानी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि यूसुफ हमारे उन बंदों में से जिनको हमने पिक किया है यानी नबूवत के लिए। ये मुखलसीन जो होते हैं वो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं और जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं अल्लाह तबारक तआला की प्रोटेक्शन उनको हासिल होती है। उसके बाद जो है ना अब यहाँ पे जो है ना क्या हुआ आगे देखें, स्टोरी चलती है वस्तबक अलबाब और कद्दत कमीसहु मिन दुबरी वल्फयासा की दाल अलबाब, और वो आगे पीछे दरवाजे की तरफ दौड़े और इस कश्मकश में उस औरत ने उनके कमीज को पीछे की तरफ से फाड़ डाला, इतने में दोनों ने उस औरत के शोहर को दरवाजे पर खड़ा पाया। अब मामला क्या हुआ कि वो तो किसी तरह चाहती थी कि मौका मिस ना हो, अब उसने तो पूरा जोर लगाया, पूरी कोशिश की, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने आप को बचाने के लिए पूरा जोर लगा रहे हैं। अब इसी जोर और कश्मकश में जो है ना भागा दौड़ी शुरू हो गई और यूसुफ अलैहिस्सलाम भागने लगे दरवाजे की तरफ और ये आपके पीछे भागने लगी और जो है ना आपको पकड़ के खींच रही थी अपनी तरफ, तो उसी दौरान जो है आपका कुर्ता हाथ आया और यूसुफ अलैहिस्सलाम फिर भी भागने लगे तो कुर्ता जो है ना फट गया। अब जो कुर्ता फटा तो कहां से फटा, जाहिर है कि वो पीछे से खींच रही तो पीछे से फटेगा कुर्ता, कुर्ता जो पीछे से फट गया। अब जब कुर्ता पीछे से फटा वो दरवाजे खुलते गए तो बिल आखिर जो आखिरी दरवाजा खुला तो आखिरी दरवाजे पे जो ना अजीज मिस्र खड़ा हुआ था, उसने देखा कि भाई दरवाजे बने वो कहाँ है, तो जैसे होता है कि भाई क्यूरियासिटी होती है आदमी या फिर जब घर आता है तो देखता है, तो जब वो पहुंचे तो देना ये भाग दौड़ चल रही है कि ये जो पीछे से भागती हुई आ रही है। इस दौरान जो इसने ये मामला वस्तबकल बाबा कद्दत कमीसहु मिन दुबर वो अल्फया सईदा दल बाब, अब मामला ये हुआ कि जैसे ही उसने देखा कि उसका शौहर जो है ना उसने उसको इस हालत में देख लिया है तो अब क्या करे, तो फौरन जो है ना उसने पैंतरा बदला और ऐसा पैंतरा बदला कि जो फौरन वो कह पड़ी हालत मा जजा उमन अरादा बी अहली का सू इल्ला अयुस जना अव अदाबन अलीम, एक एक जुमले में जो है ना इतनी जबरदस्त यहाँ फसाद बलागत और क्या क्या जो है ना कैसे वाकत में आपको बताया बयान नहीं कर सकता, इस वजह से कि जो है ना मैं सिर्फ स्टोरी सुनाते हुए आगे चल रहा हूँ आपको। जो
उस औरत ने फौरन बात बनाने के लिए अपने शोहर से कहा कि जो कोई तुम्हारी बीवी के साथ बुराई का इरादा करे उसकी सजा इसके सिवा और क्या है कि उसे कैद कर दिया जाए या कोई और दर्दनाक सजा दी जाए। अब देखें, उसने फौरन पहले कह दिया कि तुम्हारी बीवी के साथ बुराई का इरादा जो करे उसका क्या इलाज है, उसकी क्या सजा होनी चाहिए। नहीं, उसने पहले बता दिया कि भाई मेरा कोई कसूर नहीं है, ये हो गई बात। अब मसला क्या था कि अगर बीवी के साथ कोई ऐसा करे तो जो आदमी को गुस्सा आ सकता है, जिसकी गैरत जो ऐसी आप देखें, तो उसको फौरन एहसास हुआ उस औरत को कि भाई क्या ऐसा ना हो कि मेरा मियाँ जो है ना गुस्से में कोई ऐसा काम कर बैठे कि इनको कत्ल ना कर डाले। अब वो थी आशिक इनकी कि अगर वो कत्ल हो जाते तो इसका मामला खतरनाक, फिर वो हो जाता मसला। तो इस वजह से उसने क्या किया, फौरन जो है ना वो बात करते करते उसने दो बातें उसके कान पे डाल दी कि भाई इनको कैद कर दिया जाए या जो है ना कोई जरा थोड़ी सजा दे दे के छोड़ दे। इन्हें मतलब ये कि अपने आशिक को बचा भी रही है। قالت ما جزاء من اراد بذلك سوءا الا ان يسجن او عذاب اليم। तो जैसे उसने जो है ना वो आइडिया खुद ही दिया इसने कि भाई कैद कर दें तो मामला ठीक हो जाएगा, सब कैद में डाल दें इनको। قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من اهلها। अब यहां पे देखें, यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम ने कहा कि ये खुद थी जो मुझे वरगला रही थी, ये खुद थी जो मुझे वरगला रही थी और उस औरत की। अच्छा, ये जो है ना यूसुफ अलैहि सलातो वसलाम ने قال هي راودتني عن نفسي, यहां पे आप देखेंगे कि अमूमन अंबिया अलैहिस्सलाम के ऊपर इल्जामात लगते रहते हैं, तरह तरह के, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। ये हजरत जो है ना अपने काम में लगे रहते हैं, जवाब देने के पीछे नहीं पड़ते। यहां पे देखिए फौरन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, नहीं ये इसका काम है, फौरन आपने बता दिया। ये जो मामला है इफ्फत और पाकदामानी का मामला, ये ऐसा है, ये इतना अहम है कि एक नबी तो क्या, एक आम आदमी के लिए भी, लेकिन आम आदमी की जिंदगी में शायद वो आगे पीछे मामला हो जाए, लेकिन नबी के लिए तो बुनियाद है ये कि अगर वो इस मामले में इल्जाम भी आ जाए उसके ऊपर तो फिर वो जिंदगी में आगे काम कैसे चलेगा, नबूवत का काम कैसे करेगा। लेकिन ये तो फलाना, अच्छा ठीक है हम जानते हैं इसको। तो आपने फौरन कहा कि यह रावदत नहीं, ये मैं नहीं हूं इस मामले। तो ऐसे मौके पर जो है ना नबी ऐसे जो इल्जाम आते हैं उसकी फौरन नफी कर देते हैं और फौरन जो है ना उसका इल्जाम का जवाब दे देते हैं। और ऐसे ही यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फौरन बता दिया कि भाई ये नहीं, मेरा कसूर नहीं था, यही वरगला रही थी। अब उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जो है ना उनकी पाकी और सफाई के लिए यूसुफ अलैहिस्सलाम की क्या किया, व शहीद शाहिद मिन अली इनका नकमीस कुद्दा मिन कबल फसदत वहु मिन अलकाज़िबीन व इनका नकमीस कुद्दा मिन दुबर फकदत वहु मिन अस्सादिकीन। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की बरात के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ये ज़ुलैखा जो थी उन्हीं की फैमिली में से किसी एक को जो अकलमंद कहलाते थे या साहिब समझ थे या जो भी कह लें, जो उस रिवायत के मुताबिक, जो हजरात उस रिवायत को नहीं मानते क्योंकि एक रिवायत में यह आता है कि ये जो कहने वाले थे उन्होंने पहली बात फैसला तो सुन ले, उन्होंने क्या फैसला किया, उन्होंने फैसला ये किया कि भाई ये देखो कि अगर कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे हैं, क्योंकि वो आगे भाग रहे थे और वो पीछे से खींच रही थी या अपनी तरफ बुलाने के लिए कोशिश कर रही थी, तो यूसुफ सच्चे हैं वो झूठी है। और अगर मामला बरक्स है कि कुर्ता अगर आगे से है तो इसका मतलब है कि यूसुफ जबरदस्ती कर रहे थे, वो अपने बचाव की कोशिश कर रही थी, तो इस वजह से यूसुफ जो है ना इस मामले में झूठे होंगे। तो अब देखा कुर्ते को देखा तो कुर्ता तो पीछे से फटा हुआ है, जब कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो क्या मामला हुआ कि भाई वो झूठी है, वो झूठी है, ये बात साबित हो गई। तो अब यहाँ पे जो है ना ये फरमाते हैं कि सबसे पहले तो ये बात देखी, सबको ये बात माकूल लगी कि भाई बात तो समझ में आती है, तो चलो देखते हैं फिर कुर्ता कहाँ से फटा हुआ है, देखा पीछे से फटा हुआ है तो बात हो गई। लेकिन बाद रिवायतों से ये बात मालूम होती है कि ये जो गवाही देने वाले थे ये शीरखार थे, जो अमूमन जो है ना छोटा बच्चा था जो इतनी उम्र में बात नहीं कर सकता। अब जैसा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का मामला था कि बिल्कुल आपने जो है ना बचपन की हालत में आपने बात की, वहाँ पर अपनी माँ का अपनी वालदा की बरात जाहिर फरमाई थी, वो याद होगा। और इसी तरीके से फरमाते हैं कि ये भी जो है ना एक शेरखार बच्चा था, छोटा बच्चा था जिसने गवाही दी, तो छोटे बच्चे की गवाही खुद दलील के तौर पे काफी थी। और फिर इतनी अकलमंदी की बात करें जो कि सब आदमियों को समझ में आ जाए, ये दो चीजें उसके अंदर। अच्छा, अब जब ये मामला हुआ तो जब उसने सब कुछ देखा कि भाई शोहर ने देखा कि उन कमीज फटी पीछे से फटी है, तो उसने कहा कि ये तुम औरतों की मक्कारी है, वाकई तुम औरतों की मक्कारी बड़ी सख्त है। ये क्या कहा उसने, इन्नहु मिन कैदिकुन इन्न कैदकुन अज़ीम, क्योंकि तुम्हारी मक्कारी जो है बड़ी सख्त है। और ये मामला वाकई बड़ा यही है कि जो इस फितने में पड़ जाए एक मरतबा, इंसान के लिए निकलना बहुत मुश्किल होता है। और बहुत सी मरतबा ऐसा होता है कि आदमी बच नहीं पाता इन चीज़ों में, एक मरतबा अगर किसी भी तरह से, इसलिए जो है इन्न कैदकुन अज़ीम। और आगे फरमाया यूसुफ आरिदन हाज़ा वस्तग़फिरी लिज़म्बिक,
یوسف تم اس بات کا کچھ خیال نہ کرو اور اے عورت تو اپنے گناہ کی معافی مانگ، یقین طور پر تو ہی خطا کار تھی۔ اب یہ دیکھیں، اب یہ جو ہے نا، عزیز مصر کو یقین ہو گیا کہ بھائی معاملہ جو ہے نا جو کچھ ہے اس کی بیوی کی غلطی ہے، یوسف علیہ السلام کا معاملہ اس میں کچھ نہیں ہے۔ تو اس نے جو ہے نا کیا کیا، یوسف علیہ السلام کو کہا کہ بہتر درگزر سے کام لینا، پوشیدہ رکھنا کہ ایسا نہ ہو کہ میری عزت جو ہے نا یہ ہو جائے۔ تو اس لیے یوسف علیہ السلام سے اس نے یہ کر دیا، اور اس کے بعد اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ واستغفر لی ذنبک، اپنے گناہ کی معافی مانگ، تیری وجہ سے تیرے قصور ہے، لاستغفر ذنبک انکی کنتی من الخاطئین۔ یہ اس نے نا معاملہ کو رفع دفع کر دیا اور معاملہ آیا گیا ہو گیا۔ اب اس کے بعد جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ آگے جو بات بیان فرما رہے ہیں وہ دوسرا رخ کیا، یا اس کا کنٹینیوشن کہ جب یہ بات ہوئی تو ظاہر ہے کہ بات چھپ تو نہیں سکتی، کچھ نہ کچھ تو بات چلے گی، یا لوگوں میں بات ہوگی، یا یہ کہ جیسا کہ ہوتا ہے سہیلیوں میں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات چلتی ہے، اس نے اس کو کہا، اس نے اس کو کہا، اس نے اس کو کہا۔ جیسا کہ عورتوں کے بارے میں بات کہی جاتی ہے کہ بھائی اگر آپ ایک بات کسی کو نہ کہنا چاہیں کسی کو بھی تو آپ کیا کہیں، کسی خاتون سے کہہ دیں اور کہیں بھی کسی سے نہ کہنا، تو وہ پھر جو ہے نا، اب یہاں سے جو ہے نا وہ دوسری وقال نسوت فی المدینہ امراۃ العزیز، اور باتیں جو ہے نا شہر میں پھیل گئیں، اور شہر میں کچھ عورتیں یہ باتیں کرنے لگی کہ عزیز کی بیوی اپنے نوجوان غلام کو ورغلا رہی ہے اور اس نوجوان کی محبت نے اسے فریفتہ کر لیا ہے۔ ان کو بڑی حیرت ہو رہی ہے کہ ایک تو غلام ہے، غلام پہ کیسے فریفتہ ہو سکتی ہے، یعنی اتنے اونچے خاندان کی، اتنے اونچے منصب والی عورت کیسے اپنے غلام پہ، اپنے ملازم پہ جو ہے نا فریفتہ ہو رہی ہے۔ ان لوگوں نے یہ کہا، ہمارے خیال میں تو یقینی طور پر وہ کھلی گمراہی میں مبتلا ہے، یعنی ان لوگوں نے جو ہے آپس میں بات چیت ہونے لگی، یا آپس میں بات چیت یعنی اگر یہ جو ہے نا عزیز مصر کی بیوی ہے تو اس کے نیچے والے بھی تو ہوں گے نا، اس کے وزیر اور یہ اور وہ سب آپس میں جو ہے نا ایک دوسرے کے اس طرح باتیں ہونے لگی وہ سیم سوسائٹی کے اندر۔ فلما سمعت بمکرهن، اور فرماتے ہیں کہ جب اس یعنی عزیز مصر کی بیوی نے عورتوں کے مکر کی بات یہ بات سنی، جب اس کو یہ پتا چلا، یہ بات چلی، تو اس نے کیا کیا، متکا، تو اس نے ان کو پیغام بھیج کر اپنے گھر بلا لیا۔ اس نے کیا کیا، اچھا چلو سب کو بلاتے ہیں، میرا خیال ہے پارٹ لگ تو نہیں کیا ہوگا، اس نے خود انوائٹ کیا ہوگا، پارٹ لگ میں نہیں آتے وہ لوگ، تو بلا لیا اپنے گھر، بلا کے کہا کہ متکا واتت کل واحدہ، اور ان کے لیے ایک تکیوں والی نشست تیار کی۔ فرماتے ہیں کہ بھائی سب بیٹھنے کرنے کا اچھا انتظام کیا، بیٹھک وغیرہ کا انتظام ہوا، اور ان میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں ایک چاقو دے دیا اس نے۔ اچھا یہ جو ہے نا یہاں پہ دو باتیں تھیں کہ یہ جو عورتوں میں جو باتیں ہو رہی تھیں وہ کس بنیاد پر، ایک تو یہ تھا کہ بھائی وہ اس وجہ سے باتیں کر رہی تھی کہ بھائی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معاملہ سن کر جو ہے نا وہ چاہتی تھی کہ بھائی ذرا زلیخہ کو بدنام کریں، کیونکہ وہ ہائی لیول تھی، ان کو وہاں تک ان کی رسائی نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ موقع ہے تو اب اس کو رگڑا لگا ہے تو اس کی عزت کو جو ہے نا یہ کریں، تو ان لوگوں نے جو ہے نا کوشش کی۔ اچھا دوسرا یہ کہ وہ لوگ یہ چاہتے تھے، وہ خود عورتیں بھی یہ چاہتی تھیں کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن اور آپ کی جو ہے نا بہت تعریفیں سن چکی تھیں، لیکن دیکھنے کا موقع نہیں ہو رہا تھا، انہوں نے کہا کہ اس بہانے سے شاید چلو دیکھنا ہو جائے۔ تو جو باتیں خوب ہوئیں تو بارہ لے کے اس نے کہا کہ بھائی چلو ایک پارٹی رکھتے ہیں، پارٹی رکھ کے ذرا ان کے ساتھ جو ہے نا بات کرتے ہیں پوری، تو وہ وہاں سے یہاں سے شروع ہو رہی ہے۔ اب پارٹی کا اس نے انتظام کیا، ساری نشست وغیرہ کا انتظام ہو گیا، سب ہو گیا۔ اس کے بعد اب دیکھیں کیا کہتے ہیں، واتت کل واحدۃ منھن سکینا وقالت اخرج علیہن، اس نے یہ کیا کہ ہر ایک کو جو ہے نا اس نے کیا کیا، چھری دے دی، اور انہیں پھل وغیرہ رکھ دیا، چھری دے دی، وقالت اخرج علیہن۔ اب یہ پھل جو ہے نا چونکہ چاقو دے دیے کا مطلب پھل وغیرہ وہاں موجود ہیں، سامنے نکلے ہوئے ہیں، تو اب آپ چاقو سے جو ہے نا پھل کاٹ کے کھائیں گے، تو اس وجہ سے چاقو بھی مہیا کر دیے گئے اور پھل بھی وہاں موجود ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے نا اس نے کیا کیا کہ جب لوگ مصروف ہو گئے اس کے اندر یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے، اب اس نے کہا کہ اخرج علیہن، کہ بھائی اب نکلو تم، یعنی یوسف علیہ السلام کو بلایا، ذرا ادھر آنا بھائی، یہ فیشن شو کی بات نہیں ہو رہی، کہ ایسا نہ کہ آپ جو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ہے نا اب، ہاں اس نے جو ہے نا اس کو معلوم تھا کہ بھائی کسی کام سے بلوایا یا جو ہے نا بہانے سے جیسے۔ تو اب بہرحال بعض حضرات نے کہا، جیسے تفسیرات میں بہت لمبی تفصیلیں اس کی موجود ہیں، کہ آپ ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ چھری کاٹے کا رواج ہمارے پاس ہے، لیکن چھری کے اس زمانے سے چلا رہا ہے، کتنی کب سے ہوگا، یہ تہذیب کا اندازہ لگائیے، اتنی پرانی تہذیب میں بھی جو ہے نا چھری کاٹے کا ذکر ملتا ہے۔ تو فرمایا کہ وقالت اخرج علیہن فلما رأینہ اکبرنہ وقطعن ایدیہن وقلن حاش للہ ما ھذا بشرا۔ اچھا اب جو ان عورتوں نے یوسف کو دیکھا تو انہیں حیرت انگیز حد تک حسین پایا، یعنی ایسا کسی کو دیکھا ہی نہیں تھا آج تک، اور ان کے حسن سے مبہوت ہو کر اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے،
यानी मतलब कि कभी होता है ना कि भाई आप बातों में महो है या फिर आप किसी चीज को देखने में इतने मसरूफ हैं। अब आजकल तो आसान भी हो गया इस चीज को समझना कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के बजाय अगर टीवी पे कोई प्रोग्राम ऐसा चल रहा हो कि आप वो सीन मिस नहीं करना चाहते हैं, आप जो है ना नजरें आपकी वहां है, आपका काम भी हो रहा है, हाथ भी चल रहा है आपका, तो ऐसे वक्त में क्या होता है कि आपको बाद मरता बेखबरी इतनी हो जाती है कि वो हाथ भी कट गए आपके, पता ही नहीं चला आपको, जब एहसास हुआ कि भाई छुरी लग गई, चाकू लग गई आपके हाथ पे, जब आपको एहसास हुआ कि बहरे हाथ कट गया, यानी मतलब ये कि इतने ज्यादा मोह हो जाता है। और आजकल ये समझना हमारे लिए ज्यादा आसान हो गया थोड़ा पहले के मुकाबले में, क्योंकि लोग ये बोलते थे पहले तो यार किसी जिंदा को देखो तो ही, यानी इतना ऐसा कैसा देखने लग जाएंगे आप, कि आजकल तो आसान है टीवी पे कोई भी आप देखते हैं कोई प्रोग्राम होता है, कोई ड्रामा चल रहा है, कोई ऐसी चीज चल रही है, आदमी चाहता है कि वो सब देखें मगर वो सीन मिस ना होने पाए क्या बोला था उसने, क्योंकि रिवाइंड का मसला है नहीं तो आप मिस नहीं कर सकते इसको। तो आदमी की जो मबूत को बताना चाह रहे हैं कि कितना इनहिमाक के साथ आदमी जो देखता है, तो हो सकता है या अब जब यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसी शख्सियत सामने आ जाए तो औरतें जो है ना उनको बिल्कुल देखने लगी कि आखिर ये क्या चीज है, अल्लाह तो बता ना कैसे बनाया इस शख्स को ये, तो ये जो है ना उसके बाद फरमाते हैं वकुल हाशा लिल्लाह मा हादा बशरा, और जब उन लोगों ने देखा और देख के क्या कहा उन लोगों ने, और बोल उठी कि हाशा लिल्लाह ये शख्स कोई इंसान नहीं है, ये काबिल तकरीम फरिश्ते के सिवा ये कुछ और नहीं हो सकता, यानी ये तो फरिश्ते ही हो सकते हैं, यानी इतना खूबसूरत और इतना हसीन और जैसे अल्लाह तआला ने उनको बनाया था, तो वो देख कर जो है ना अब वो सारी दुनिया से आधा हुस्न तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिला था, सारी दुनिया का हुस्न जमा कर ले आप वो आधा एक तरफ और आधा हुस्न जो है ना पूरा यूसुफ अलैहिस्सलाम को, तो अंदाजा लगाइए दुनिया में कैसी कैसी खूबसूरत शख्सियतें गुजरी होंगी और कैसी कैसी शख्सियतें हैं, कैसे कैसे वाकयात हैं एक दूसरे पे फरेफ्ता होने के, वो हुस्न की वजह से लोग कहां से कहां निकल जाते हैं, अपने दौलत अपने तख्त ताज जो है ना इंसान ठुकरा बैठता है इसी चक्कर में, और वो उन सबको जमा करें एक तरफ और यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न एक तरफ, तो लामहाला जो है ना ये कुछ तो चीज थी होगी आखिर, तो इस वजह से जिन इन लोगों को इसने ये कर दिया। قالت فذلكن الذي لمتنني فيه, अब इसका मौका था, अजीज मिस्र की जो बीवी थी उसने क्या कहा, अब देखो ये है वो शख्स जिसके बारे में तुमने मुझे ताने दिए थे, ये है वो आदमी, यानी अब उसका जो है ना कॉलर ऊंचा हो गया, तो उसने कहा कि हाँ ये थे वो, लुमतन्नी फी वलकद रावतु अन नफ्सी, ये बात वाकई सच है कि मैंने अपना मतलब निकालने के लिए इस पर डाले मगर ये बच निकला। अब उसने जो है ना वाकया खोला, राज खोल दिया अपना, उसने कहा कि भाई हाँ ठीक है देखो अगर इतना खूबसूरत आदमी मिले किसी को और जो है ना ऐसा हो जाए तो कैसे, अगर कोई गलती भी हो जाती है तो क्या बुरा है, यानी यूं उसको जो है ना यूं कह रहे कि भाई मैंने जो है ना कोशिश की लेकिन ये फस्तासम ये बच गए। अब उसके बाद में वले इल्लम यफल मा अमरुल इस्तना वले कुन मिन सागरीन, और अगर ये मेरे कहने पर अमल नहीं करेगा तो इसे कैद जरूर किया जाएगा और ये जलील होकर रहेगा, यानी मतलब ये कि इसने जो है ना वहां पे वार्निंग दी, गोया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को वार्निंग दी, यूसुफ अलैहिस्सलाम को वार्निंग क्या दी कि अगर ये मेरी बात नहीं मानेगा, यानी मतलब ये है कि ये एक ही मरतबा नहीं आइंदा भी ये काम हो सकता है और आइंदा भी होगा, अगर ये मेरी बात नहीं मानेगा तो मैं इसको कैद करूंगी और जो है ना इसको क्या करूंगी जलील करके रहूंगी। ये अब यहां तो ये चीज जिक्र कर दी, और जो ना रिवायतों से जो बात मालूम होती है कि उस वक्त औरतों ने भी बड़ी हमदर्दी दिखाई, उस वक्त जो औरतें आई थी मेहमान उन लोगों ने भी बड़ी हमदर्दी दिखाई, उन लोगों ने कहा कि भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि भाई जरा या तुम मान लो ना, बात क्यों नहीं मानते हो अपनी आका की, ये तुम्हारी जो है ना ये तुम्हारी टेक केयर करने वाली है, तुम्हारी जो है ना ये मालिका है, तुम इसकी बात सुन लिया करो। और बात तफसीरों से जो है ना ये बात भी मालूम होती है कि इन लोगों ने जो है ना बाद में इंडिविजुअल बात करने की भी कोशिश की यूसुफ अलैहिस्सलाम से, तब जाहिर अजीज मिस्र की जो थी वो बीवी उसको मौका मिला दूर रहना, अब वो कोशिश कर रहे हैं कि भाई किसी तरह हम बात करें मगर ये कि उस किसी से बात करने का जो है ना, और उन लोगों ने जो है ना सब मिलके ये कहा कि भाई अपनी बात मान लो, अपने आका की अपनी जो है ना मालिका की बात मान लो, तो उसमें जो है ना उनका अपना मतलब भी पोशीदा था, उसमें उनका अपना मतलब पोशीदा था। इस वजह से ये क्यों कहा जा रहा है आगे देखें, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस वक्त जो दुआ फरमाई है वो दुआ बड़ी अहम है, वो दुआ की वजह से ये मतलब निकालना पड़ रहा है, ये मतलब इसमें बात समझ में आती है, वजन है इसमें। अब देखिए قال رب اسمي احبب لي ما دون لي لي, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि या रब ये औरतें मुझे जिस काम की दावत दे रही हैं इसके मुकाबले में कैद खाना मुझे ज्यादा पसंद है, ये औरतें, ये नहीं कहा कि ये औरत मुझे जिस काम की तरफ बुला रही है, ये औरतें, तो इसका मतलब है कि वो जो मेहमान आए हुए थे उनका भी अपना मतलब था उसमें और उनका भी जो है ना राज उसमें था, इस वजह से फरमाया कि भाई और अगर आपने मुझे इनकी चालों से महफूज न किया तो मेरा दिल भी इनकी तरफ खींचने लगेगा और जो लोग जहालत के काम करते हैं उनमें मैं भी शामिल हो जाऊंगा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह दुआ फरमाई
और जो है इसी वजह से फरमाते हैं कि भाई कभी ऐसा हो आदमी को इस तरह मैलान हो या कभी ऐसे इस तरह का फितना दिल में आए वसवसा आए तो ये दुआ पढ़ ले आदमी, जो यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ है, ये जो قال رب السجن احب الي مما دون لي والا تصرفني يا سي والا تصرفني كيدهن اصب اليهن واكن من الجاهلين, ये आयत नंबर 33 है, इसका जो आधा हिस्सा है इसको आदमी पढ़ ले, वो इल्ला तसरिफ अन्नी, इस किस्म के जो वसवसे आते हैं तो उस मौके पर इसको आदमी पढ़ लिया करे। अच्छा, फस्तजाब लहु रब्बु फसरफ अन्हु कैदहुन इन्नहु हुवस समीउल अलीम। अब यहाँ पे फिर जो है ना बाद में मुफस्सिरीन ने लिखा कि भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो है ना जब कैद का खुद ही जिक्र कर दिया अपनी ही दुआ के अंदर, तो इसलिए अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल कर ली, तो इसलिए वो कैद में चले गए बेचारे। अगर जो है ना वो सिर्फ पना मांगते अल्लाह से फिर और से दूर रहने के करते तो अल्लाह तबारक ताला उनके मकर से भी बचा लेता, कैद में भी ना जाते। खैर बहरहाल अल्लाह तबारक ताला को दिखाना था कि भाई ये सारा मामला जो है, फस्तजाब लहु रब्बु फसरफ अन्हु कैदहुन, चुनाचे यूसुफ अलैहिस्सलाम के रब ने इनकी दुआ कबूल की और इन औरतों की चालों से उन्हें महफूज रखा, बेशक वही है जो हर बात सुनने वाला हर चीज़ जानने वाला है। अब यहाँ पे देखेंगे अल्लाह तबारक ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमा ली। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो दुआ कबूल फरमा ली का क्या मतलब हुआ, अब कैद का इंतजाम हो गया, क्योंकि आपने यही कहा था ना अहब्बु सिजन इलैया मिम्मा दुन रब्बी अस्सिजनु अहब्बु इलैया, कि कैद खाना मेरे लिए ज्यादा मुनासिब है इस चीज से जिसकी तरफ ये मुझे बुलाती है, मैं मायद उन्होंने ही ली। अब उसके बाद अल्लाह तबारक ने क्या किया, सुम्मा बदा लहुम मिन बाद मा रऔल आयतिल हसनुन वहताहीन, फिर उन लोगों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाकदामनी की बहुत सी निशानियां देख लेने के बाद भी मुनासिब यही समझा कि उन्हें एक मुद्दत तक कैद खाने में भेज दें। अब यहां देखें कि मूसा यूसुफ अलैहिस्सलाम का मामला यह है कि उनकी पारसाई उनकी पाकदामनी की कई निशानियां उनको मिल गई, सामने मिल गई कि भाई इनके चाल चलन उनका उठना बैठना और उनके जो अखलाक और जो सारी चीजें इसी के इंसान देख के बता देगा, और अगर किसी के दिल में चोर हो तो वो भी सामने आ जाता है, इतने अरसे तक जो है ना साथ रहने के बाद तो आदमी वाकिफ हो जाता है। तो फिर यहां पे बताया कि भाई देखिए सुम्मा बदा लहुम, जब उनको ये सब चीजें मालूम हो गई उसके बावजूद उन लोगों ने क्या किया कि भाई अब मुनासिब यही है कि लोगों की जबानों को किस तरह बंद किया जाए, लोग बात कर रहे हैं, लोग बातें कर रहे हैं इस मामले में क्या किया जाए कैसे किया जाए, तो वही जैसा एक पॉलिटिकल मूव होता है कि भाई आप जो है ना अपने अपोजिशन लीडर को पकड़ के अंदर डाल दें कि भाई वो रहे बांस ना बजे बांसुरी, यानी लोग कुछ दिन तक जो है ना नजरों से गायब हो जाएगा तो बात ही नहीं होगी, लंबे अरसे के लिए जो है ना जरा सेंटेंस कर दे उसको। तो उन लोगों ने भी यही सोचा, यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा कि भाई जेल भेज देते हैं, अब जब जेल भेज देंगे वो जेल में बैठ जाएंगे, अब तो इसका भी दिल ये हो जाएगा, इधर जुलेखा भी इधर परेशान नहीं होगी और वो भी उधर जेल में बैठे हैं, लोगों की भी जो है ना वैसे जबानें बंद हो जाएंगी। तो अब ये फैसला हुआ, तो 25 हो गए, रात तो समझा था मैं सिर्फ वाक्य सुना के खत्म कर दूं कहानी। दूसरा वर्जन उसका वदखल अल्लाह अकबर कबीरा। अच्छा जल्दी से ये जो है ना एक 5 मिनट कर लेते हैं इंशाल्लाह। वदखल माहु सिजन फतयान قال احما اني اراني اعصر خمرا। फरमाते हैं जब यूसुफ अलैहिस्सलाम कैद खाने में डाल दिए गए, अब आप कैद खाने में आ गए तो फरमाते हैं कि आपके साथ जो है ना दूसरे दो नौजवान भी कैद खाने में दाखिल हुए। अब इन दो नौजवानों के बारे में आता है कि भाई एक जो है ना बादशाह को शराब पिलाया करता था और दूसरा जो है ना बादशाह का बावर्ची था, लेकिन उन दोनों पर इल्जाम यह था कि उन लोगों ने बादशाह को जहर देने की कोशिश की थी, इसके इल्जाम में लोगों को जेल में डाला गया था। तो ये दोनों जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ क्या कहते हैं उनको इनमेट्स जो कैद खाने में साथ थे, तो फरमाते हैं قال احدهما اني اراني اعصر خمرا, उसने जो है ना एक ने जो है ना ये ख्वाब देखा था, उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा, उनमें से एक ने एक दिन यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं ख्वाब में अपने आप को देखता हूं मैं शराब निचोड़ रहा हूं। वकाल लाखर इन्नी अरानी अहमिलु फौक रासी, और दूसरे ने कहा कि मैं ख्वाब में यूं देखता हूं कि मैंने अपने सर पर रोटी उठाई हुई है और परिंदे उसमें से खा रहे हैं, यानी सर पर रोटी का टोकरा वगैरह या किसी तरह से मैंने सर पर रोटी रखी हुई है और परिंदे जो है ना उसमें से खा रहे हैं मेरे सर पे से, ये ख्वाब उसने देखा। जरा हमें इसकी ताबीर बताओ, हम तुम्हें नेक आदमी, तुम हमें नेक आदमी नजर आते हो। अब ये जो है ना उन लोगों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से ताबीर पूछी, तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यहाँ क्या किया कि भाई देखे ये अब इनका एक काम है, एक जरूरत से यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आए हैं, वो इनको नेक समझ के शरीफ आदमी समझ के वहां आए हैं और हैं भी शरीफ नेक आदमी, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या किया, मौके का फायदा उठाना जिसको कहते हैं कि भाई नबी का एक जो मिशन होता है, नबी का एक काम होता है कि भाई जहां मौका मिले पहले वो जो है ना उनको समझाए, हिदायत की बात करे, दावत की बात करे, अल्लाह और उसके रसूल की बात करे, सबसे पहले जो है ना ये काम होता है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यही किया, इन्होंने कहा कि अब ये तो आए हैं मेरे पास,
अब ये कहीं जाएंगे नहीं जब तक मैं इनकी बात इनको ना सुना दूं, तो अब जो अच्छा दूसरा ये कहेंगे जाना भी नहीं है, जेल में बैठे हैं मजे में, टाइम ही टाइम है। तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इसका एडवांटेज लिया और बात की, क्या फरमाया, नब्बा तुम काल लाया तुम अतामन तुरजका नहीं ला। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो खाना तुम्हें कैद खाने में दिया जाता है वो अभी आने नहीं पाएगा कि मैं तुम्हें इसकी हकीकत बता दूंगा। इसका मतलब ये हुआ कि वो लोग जब आए तो इससे मालूम हुआ कि खाने का इंतजार हो रहा है, खाना आने वाला है, उसका इंतजार हो रहा है। उसी दौरान लोगों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि भाई ये बात हमें बता दो। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले क्या किया कि उनको इत्मीनान दिलाया, कि क्या इत्मीनान दिलाया कि भाई तुम फिक्र मत करना, ये तो मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, मैं अभी उसके ख्वाब किताबें बता देता हूँ, ये खाना तुम्हारा अभी आ रहा है वो उसके पहुंचने से पहले मैं तुम्हें बता दूंगा, ये इत्मीनान आपने उनको दिला दिया। और जब आपने खाने का इत्मीनान दिला दिया उनको मालूम हो गया कि भाई ये चीज ठीक है, तो इसका मतलब अब आगे देखें यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले क्या फरमाया उनको, अय्यातिक मिताविल क़ब्ल अय्यातिकुमा, उसके बाद फरमाया ज़ालिकुमा मिम्मा अल्लमनी रब्बी, ये उस इल्म का एक हिस्सा है जो मेरे परवरदिगार ने मुझे अता फरमाया है, जो यानी मतलब ये कि मेरे पास इसका इल्म है, मैं तुम्हें बता दूंगा, मेरे लिए कोई मसला नहीं है, मैं भी बताता हूँ। उसके बाद फरमाया कि पहले अब देखें वो बात, जब आप अपनी बात शुरू फरमा रहे हैं तो उससे पहले आपने गोया कि क्या कहा कि भाई वो तो अपनी जगह लेकिन मेरी बात पहले सुनो, वो यहाँ पर कुरान ने जिक्र नहीं किया लेकिन खुलासा उसका यही है कि भाई तुम मेरी पहले एक बात सुन लो। उसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या किया, एक दाई की हैसियत से, दाई को क्या करना चाहिए, दाई को चाहिए कि पहले अपना तारुफ कराए, दाई को चाहिए कि पहले अपना तारुफ कराए कि ये कौन है, क्या है, किसको फॉलो करते हैं, कौन सा अकीदा आपका, इस तरीके से जो ना अपने अपनी बात करे। तो इसलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, इन्नी तरक्तु मिल्लत कौमिन ला युमिनून बिल्लाह, सबसे पहले फरमाया बात यह कि मैंने उन लोगों का दीन छोड़ दिया है जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते, सबसे पहले यह बता दिया जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते और आखिरत के मुनकिर हैं मैंने उनका दीन छोड़ दिया है, यानी मतलब यह कि जो इस तरह के लोग हैं मैं उस दीन के मानने वाला नहीं हूं। अच्छा, तो सबसे पहले आपने क्या किया कि इस मौके को इस्तेमाल किया और दीन की दावत दे दी उनको। अब उसके बाद फरमाया कि फिर आप किसकी इत्तबा करते हैं, व तबातु मिल्लत आबाई इब्राहिम, अब यहां से जरा अपना तारुफ शुरू करते हैं कि भाई देखिए कि सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने अपने बाप दादा इब्राहिम इसहाक और याकूब के दीन की पैरवी की, हमें यह हक नहीं है कि अल्लाह के सिवा किसी चीज भी अल्लाह के साथ किसी भी चीज को शरीक ठहराए। आप जो है ना पहले सबसे पहले तौहीद की दावत दे दी आपने और बता दिया कि भाई ये तौहीद का अकीदा हम पर और तमाम लोगों पर अल्लाह के फजल का हिस्सा है, लेकिन अक्सर लोग इस नेमत का शुक्र अदा नहीं करते। सबसे पहले आपने तौहीद को बता दिया और वो यहीं पे वो बात है कि देखें बाप दादा के दीन को फॉलो करना ये महज इस वजह से कि भाई बाप दादा का दीन है हर जगह हराम नहीं बन जाता, ये बाप दादा का ही दीन था यूसुफ अलैहिस्सलाम के, लेकिन चूंकि ये सब नबी थे हक पर थे राहयाब थे इस वजह से जो है ना आपने उनकी इत्तबा की। तो अच्छा, उसके बाद फरमाया या साहिब इस सिजन, फरमाते हैं कि मेरे कैदखाने के साथियों अरबाब मुतफरिकून, क्या बहुत से मुतफरिक रब बेहतर हैं या वो एक अल्लाह जिसका इख्तदार सब पर छाया हुआ है। अब जो है ना अब अल्लाह का तारुफ कराने के बाद देखो मा ताबुदुन मिन दुनिल्लाह आसमान, उसके सिवा जिस जिसकी तुम इबादत करते हो उनकी हकीकत चंद नामों से ज्यादा नहीं है जो तुमने और तुम्हारे बाप दादाओं ने रख लिए हैं, अल्लाह ने उनके हक में कोई दलील नहीं उतारी, हाकिमियत अल्लाह के सिवा किसी को हासिल नहीं है, उसी ने यह हुक्म दिया कि उसके सिवा किसी की इबादत न करो, यही सीधा सीधा दीन है लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। तो ये गोया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पूरी दावत पेश कर दी और पूरी बात रख दी कि भाई ये असल दीन है, ये बात माननी है और ये चीज हमें आसान यानी फॉलो करना है। मेरे कैद खाने के साथियों या साहिब इसिन दोबारा कह रहे हैं मेरे कैद के खाने के साथियों अब अपने ख्वाबों की ताबीर सुनो। अब जब उन्होंने बात पेश कर दी, अब उनका जो मकसद था उनकी मकसद की बात भी कर दी आपने। अब उसके बाद फरमाया अम्मा अहदुकुम फयस्की रब्बहु खमरा, आपने फरमाया कि भाई देखो तुम में से एक का मामला तो यह है कि वह कैद से आजाद होकर अपने आका को शराब पिलाएगा, यानी दोबारा वो अपने ओहदे पर चला जाएगा या दोनों में से एक होगा जो जाएगा, आपने ये नहीं बताया कौन है क्या है। अच्छा, और फिर रहा दूसरा तो उसे सूली दी जाएगी। अब एक को जो कह रहे हैं कि भाई तो जाके बादशाह का मुकर्रब बन जाएगा, दूसरे के बारे में कहा कि भाई उसको सूली दे दी जाएगी। अब उसके बाद क्या कहा उसने, जिसके अच्छा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसके नतीजे में परिंदे उसके सर को नोच कर खाएंगे, सूली जब दे दी जाएगी लटक रही होगी नाश तो परिंदे जो है ना उसके सर को नोच कर खाएंगे, आपने जो है ना ताबीर दी। अब मामला ये जब ये ताबीर हुई तो अब वो डर गए वो लोग, एक जिस आदमी ने ये देखा था कि भाई अब ये मुझे तो सूली होने वाली है जो उसको इसकी ताबीर थी ख्वाब की, तो अब वो उस आदमी ने उन लोगों ने कहा कि भाई नहीं तो हमने तो ऐसे अपनी तरफ से घर के ये ख्वाब बताया था आपको, ऐसे हमने ख्वाब वाब नहीं देखा कुछ, ऐसे ही बता दिया था। तो फरमाते हैं कि उस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, उदी अल अमरु लदी फीही तस्तफ्तियान, जिस मामले में तुम पूछ रहे थे उसका फैसला इसी तरह हो चुका है, इसी तरह हो चुका है, यानी जो है ना बात विवाद से मालूम होता है कि वो लोग डर गए, डर के कहा कि भाई अब ये कैसे, ये तो ताबीर तो पूरी हो जाएगी तो कैसे होगा मामला, तो उन्होंने कहा कि हमने ख्वाब नहीं देखा, ऐसे ही आपसे पूछ लिया था। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुमने अगर ऐसे ही पूछा था तब भी ये होकर रहेगा, ये तो अल्लाह का फैसला है, अल्लाह की तरफ से डिसाइडेड है ये होकर रहेगा।
चाहे तुम्हारा ख्वाब सच्चा था झूठा था, तुमने बना के क्या अपने, तब से ये होगा। वकालिल्लज़ी ज़न्ना नाजिम मिन मदकुन इंदा रब्बिक फंसाउ शैतान। अब यहाँ पे जो ना आखिरी आयत इस रुकू की, जिसमें फरमाते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस मौके पर जब ये मालूम था आपको कि भाई इन दोनों में से एक की नजात हो जाएगी, एक छूट जाएगा, कैद से आजाद हो जाएगा, उससे जो है ना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह कहा था कि उज़्कुरनी इंदा रब्बिक, यानी अपने आका से मेरा भी तज़किरा कर देना, मेरा भी तज़किरा कर देना, यानी जब तुम बादशाह के साथ रहोगे तो वहां बता देना कि भाई एक बेकसूर आदमी जो है ना कैदखाने में पड़ा हुआ है, इतने लंबे अरसे से पड़ा हुआ है, उसके लिए कुछ किया जाए, आपने जो है ना ये कर दिया। फंसाहु शैतानु ज़िक्र रब्बी, फिर हुआ ये कि शैतान ने उसको ये बात भुला दी कि वो अपने आका से यूसुफ अलैहिस्सलाम का तज़किरा करता, कि शैतान ने भुला दी बात। फलबी तफसिदिन बिदासनी, चुनाचे वो कई बरस कैदखाने में रहे, वो महज इसके भूल जाने की वजह से भी। और लंबा हो गया मामला। अब यहां पर भी मुफस्सिरीन ने बहुत सी बातें लिखी कि भाई वो उन्होंने जो है ना अपना मामला अल्लाह के हवाले कर दिया होता तो अच्छा वो हो जाता, उन्होंने उसकी सिफारिश करवाई कि भाई जाके बता देना। तरह तरह की जो ना लोग बातें इसमें। खैर यहाँ तो अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि भाई एक जरिया था, जो जरिए को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इख्तियार किया, और बिल्कुल सही मामला है और बिल्कुल दुरुस्त था। तो इस वजह से फरमाते हैं कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का इसमें कोई कसूर नहीं है, और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल दुरुस्त रखा कि भाई आपने जो ना यहाँ पर जो है ना, चूंकि अब ये रुकू ख़त्म हो रहा है, फिर इसको यहीं पर ख़त्म करते हैं। वह सवाल के अब जवाब देता हूँ थोड़े दो चार, ये सवाल तो वैसे किए गए हैं कुछ वेबसाइट पे जो है पता नहीं। अगर ज़कात चेक के ज़रिए दी जाए या किसी इदारे वगैरह को ज़कात दी जाए तो ये तो अगर इसके ऊपर जो टैक्स रिटर्न मिलता है इसका क्या करना चाहिए? तो जो टैक्स रिटर्न आपको इस पे मिले वो आपका है एज ए बोनस, आपकी ज़कात तो पूरी है। आपकी ज़कात दी तो आपकी ज़कात तो पूरी अदा हो गई जितनी आपने ज़कात दी। हाँ तो ऑटोमेटिक तभी तो आपको रिटर्न आएगा, वो टैक्स रिटर्न तभी तो आएगा। बिल्कुल डाल सकते हैं। हाँ आपने जो पैसे दिए हैं ज़कात आपकी पूरी अदा हो गई और टैक्स रिटर्न में तो आप डालेंगे क्योंकि आपने जो दिए तो दिए चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन को। क्या ज़कात में पैसे के अलावा कपड़े और दूसरी चीज़ें दी जा सकती है? जी हाँ ये भी दी जा सकती है। इसके अंदर वही शर्त है कि मालिक बना देना, कपड़े किसी को दे दें या किसी की ज़रूरत की चीज़ दिला दें, यह जो है ना वो ज़कात इससे भी अदा हो जाती है। ज़कात अपने घर में यानी अपने सगे भाई बहन वगैरह को दी जा सकती है, यानी जबकि वो इसके मुस्तहिक हों, जबकि मुस्तहिक हों तो बराबर दी जा सकती है भाई बहन को भी, बल्कि इसमें दोगुना अजर है, दोहरा अजर मिलेगा, क्योंकि एक तो रिश्तेदारी का हक और दूसरे गरीब के साथ। अच्छा आजकल जैसे बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन आ गई हैं जो ज़कात के पैसे लेती है, मगर ये पता नहीं होता कि वो कहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं, क्या उनको ज़कात देना जायज़ है? इस मामले में यह है कि भाई आपको मालूम होना ज़रूरी है कि वो ज़कात का मद अलग से, वो ज़कात के मुस्तहिकीन ये कि ज़कात ही के मद में उसको इस्तेमाल करें। ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपको इल्म होना ज़रूरी है। क्यों? कि इसकी वजह यह है कि जिस तरीके से ज़कात निकालना हमारे पर फ़र्ज़ है, इसी तरीके से ये मेक श्योर करना भी ज़रूरी है कि ज़कात सही मसरफ़ में इस्तेमाल हो, सही जगह इस्तेमाल हो, ये भी हमारा फ़र्ज़ है। ये नहीं कि भाई आपने ज़कात निकाली और किसी के हवाले कर दिया कि भाई आप जो चाहे करो, नहीं, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। अच्छा ज़कात सिर्फ रमज़ान में निकालनी चाहिए या फिर आप हर महीने निकाल सकते हैं? मिसाल के तौर पर अगर कोई ज़रूरतमंद है और उसको हर महीने खर्च के लिए पैसे चाहिए तो क्या हम उनको ज़कात कैलकुलेट करके हर महीने पैसे दे सकते हैं? हाँ जाके ज़कात जो है ना आप मिसाल के तौर पर अगर रमज़ान में निकालते हैं तो उस वक्त आप कैलकुलेट कर लें कि इस एतबार से आपकी ज़कात कितनी बन रही है। अब वो अमाउंट आप चाहे तो साल भर पर उसको डिवाइड करके इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पूछा गया ज़कात को क्या हम स्कूल या मदरसे की तामीर या किसी और मदरसे में इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं कर सकते, जैसा कि अभी ऊपर बयान किया गया। अच्छा अगर हमारा घर मॉर्गेज पर है तो क्या इस पर ज़कात देनी चाहिए? यह सवाल मुझे वैसे भी समझ में नहीं आया, लेकिन एक बहरहाल अब ज़कात अपनी जगह है और ये कर्ज शुमार नहीं होता घर का कर्ज, क्योंकि लॉन्ग टर्म कर्ज जो है ना ये कर्ज शुमार नहीं होता, शॉर्ट टर्म कर्ज जो है ना वो आपके कर्ज शुमार होते हैं। अब यही मामला शॉर्ट टर्म क्या है तो अब आप फाइनेंशियल के वही एक साल का जो लाइबिलिटीज़ आपकी होती हैं, एक साल की लाइबिलिटीज़ जो आपके ऊपर है, किराए का घर है तो घर का किराया मिसाल के तौर पर, या ये कि गाड़ी का पेमेंट, ये भी आपके लाइबिलिटीज़ में आती हैं। इस तरह की चीज़ें साल भर की अमाउंट जो बनता है उसको आप डिटेक्ट कर सकते हैं। जी साल भर की जो लाइबिलिटीज़ होती है सिर्फ एक साल का, आप उस साल के लिए डिटेक्ट कर सकते हैं। जी नहीं, क्या घर जिसमें हम रहते हैं उस पर भी ज़कात देनी चाहिए? नहीं, उस पर ज़कात नहीं है, जिस घर पे आप रहते हैं उसमें ज़कात नहीं है। और अगर
घर सिर्फ इन्वेस्टमेंट के लिए लिया है तो क्या उस पर ज़कात लगती है? घर अगर आपने इन्वेस्टमेंट के लिए लिया है तो उसका जो किराया आता है उसकी इनकम पर ज़कात होती है, उसकी इनकम पर ज़कात होती है, घर की वैल्यू पे नहीं। अच्छा, ज़कात देने वाले ये के लिए बताना ज़रूरी है? नहीं, ये ज़रूरी नहीं है जिसको आप ज़कात दे रहे हो ये बताएं कि ये ज़कात है, बल्कि न बताना बेहतर है, वरना बाद मतलब आदमी जो है अपने गैरत की वजह से जो है उसको लेने में तरद्दुद करेगा। बेवा औरत पर ज़कात का क्या बयान है? अभी पता नहीं कि लेने के बारे में या देने के बारे में कुछ नहीं कहा, बस बेवा औरत पर ज़कात का क्या बयान है? बेवा औरत अगर वो मुस्तहिक है तो ज़कात ले सकती है, और अगर उसके पास खुद इतना माल है तो उसको ज़कात देना ज़रूरी है। बेवा होने से जो है ना ज़कात की एलिजिबिलिटी नहीं हो जाती, ये देखा जाता है कि उसकी मिल्कियत में कितना माल है वो। अच्छा, अगर किसी को अगर किसी को लड़के में सात तोला तरके में है, अच्छा किसी को तरके में सात तोला सोने मिले मगर वो खुद साहिबी हैसियत नहीं कि इस पर ज़कात दे सके, तो इसे क्या करना चाहिए? जबकि इसकी बेटियां भी हैं और वो सोना इनकी शादी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, तो किया जा सकता है ये एक अलग बात है। यहाँ पे ये है खुलासा इसका, ये सवाल का जो मैं समझ पाया हूँ वो ये है कि अगर आपके पास कुछ नहीं है, अभी आपको जो है ना इतनी रकम मिल जाती है या इतना अमाउंट मिल जाता है जिसकी वजह से ज़कात आप पर लाजिम होती है, तो या तो आप ये अमाउंट अपनी बच्चियों को दे दें, मिसाल के तौर पर दे ही दें उनको कि भाई सोना मिला है आपने बच्चियों को दे दिया, ये तुम्हारा सोना, जब शादी होगी वो बेचेंगे जो भी होगा वो होगा, तो फिर उस पर ज़कात नहीं आएगी। या अगर आप ये करती हैं कि भाई अपने पास रखा हुआ है जब बच्चियों की ज़रूरत होगी उसको बेचेंगे तो फिर उस पर ज़कात आएगी, और ज़कात खुद उनके पास अगर कुछ नहीं है तो शरीयत कहती है भाई इस सोने में से कुछ हिस्सा बेचें और उसकी ज़कात अदा करें। खुलासा तो ये है कि वो अमाउंट ज़कात तो उसी से अदा होनी चाहिए, सोने से 2.5 का वो आप जो भी उसका जो है ना जैसे भी बनता है निकाल के जो है ना। बड़े लंबे चौड़े सवाल आते हैं। हाँ, दूसरे चलो, अच्छा रोज़ा तोड़ने की क्या शरायत है, यानी किन हालात में रोज़ा तोड़ा जा सकता है, किन हालात में रोज़ा तोड़ा जा सकता है, ये लंबी कहानी है। अभी हर एक की इंडिविजुअल सिचुएशन होती है कि ये जो है ना अगर आदमी के जान के लाले पड़ जाएँ या बीमार है आदमी तो मर्ज उसका बढ़ने का अंदेशा हो, इसके जो है ना ऐसे कुछ आज़ार हैं शरीय एतबार से। अच्छा, रोज़े में कज़ा और कफ़ारे में क्या फ़र्क है, फ़िदिया में क्या फ़र्क है, कज़ा और कफ़ारे में क्या फ़र्क है? भाई रोज़ा अगर आपका छूट जाता है, रमज़ान में रोज़ा नहीं रख सकते आप सफ़र की वजह से, ये कि ख़वातीन का जो है ना अय्याम की वजह से रोज़ा नहीं रख पाती, तो फिर उनकी कज़ा करनी होगी, वो तो उनको कज़ा कहेंगे। और कफ़ारा जो है असल जो है ये होता है कि रमज़ान मुबारक का रोज़ा जानबूझकर बग़ैर किसी उज़्र के आदमी तोड़ दे उसमें कफ़ारा आता है। वो कफ़ारा जो है सिर्फ रमज़ान के रोज़ों के साथ ताल्लुक़ है इसका, और वो भी जानबूझकर, उसमें जो है ना कहाँ किसी किस्म का कोई उसको ये ना हो। बाज़ मरतबा ये होता है कि भाई मिसाल के तौर पर आदमी को कोई वहम भी नहीं होना चाहिए। बाज़ मरतबा क्या होता है आदमी को कि भाई यार आज मैं खा रहा था सहरी में थोड़ा लेट हो गया था, खाता तो रहा मैं, हो सकता है मेरा रोज़ा ही नहीं हुआ। अब रोज़ा जब नहीं हुआ तो उससे फ़ायदा क्या रखे, आदमी खा ले तो इसमें कफ़ारा नहीं आएगा। क्यों? कि वहाँ एक डाउट मौजूद है ऑलरेडी, ऐसा कोई डाउट नहीं है, फिर भी अपना रोज़ा वो तोड़ दे बिला वजह, उस वक्त कफ़ारा आता है। और कफ़ारा क्या है? वो 2 महीने के मुसलसल बिला नागा रोज़े रखना, 1 महीने के नहीं पूरे हो रहे हैं तो फिर अब और कि जहाँ इसमें बीच में वो उसने रोज़ा मिस किया फिर रिकाउंट, इलेक्शन बन जाएगा यूएस का, रिकाउंटिंग शुरू। तो क्या ये सही है कि औरत रमज़ान के अलावा अगर रोज़ा रखना चाहे तो अपने शौहर से इजाज़त लेनी पड़ेगी? हाँ, नफिल रोज़ों के बारे में ये है कि भाई औरत को जो है ना अपने शौहर से इजाज़त लेनी है। अच्छा, ड्यूरिंग दिस समर टाइम किड्स गो फॉर स्विमिंग क्लास वाइल दे आर फास्टिंग, इज दिस राइट थिंग टू डू? कि भाई जाहिर है कि भाई अगर आप रोज़े में हैं तो उसमें जो है ना डाइविंग वगैरह के ज़रिए से अगर पानी आपका मालूम है कि अगर आपको अंदर जाता है मुंह में या नाक में पानी अगर अंदर जाने का अंदेशा है तो फिर जो है ना करें। या कि आदमी खाली गुसल कर ले, मिसाल के तौर पर डाइविंग वगैरह नहीं, पानी में उतर गए और आपने जो है ना और वो स्विमिंग वगैरह कर ली और उसमें जो एहतियात हो सकती है आदमी एहतियात कर ले तो उसकी इजाज़त निकल सकती है। अच्छा, इफ़ ए वुमन इज़ प्रेगनेंट और ब्रेस्ट फीडिंग द बेबी इज शी एग्जेम्प्ट फ्रॉम द फास्टिंग? ये डिपेंड ऑन द डॉक्टर के भाई, डॉक्टर से इट विल बी हार्मफुल फॉर यू टू फास्ट then she should not fast in both cases and but she has to make up the fast you know like after Ramadan any time when she's done with the duty. Acha, my older parents insist on fasting while they are
while they have been assigned by the doctors, assigned by the doctors not to fast, but they insist on advisor. They are still fasting. Why you are asking? And how should we go about it? What can you do? You can just ask them not to fast. That's all you can do. Fasting is something like you can't force them. You can just request them and you can ask them. And you can ask the doctor to say some severe warnings. That's all you can do. Fasting, right. Right. In this case, you should consult, a real Muslim and, muttaqi doctor. He can evaluate both things, the importance of the fasting and the importance of the health at the same time. Right. Yeah, they can adjust the timings, right? That's right. Take this medicine in a certain time, and if that time, you should be fine. They can increase the dose, maybe, something like that. So, for all older people who can... For older people, one leave to apply 7 Baqarah. Ayah number Baqarah, kya wo surah ka hawala? For all older people, we have to apply Surah Baqarah, ayah 18, to give fidya. For one hungry person, or do we have to do something else also? So basically, he's asking about the fidya. Fidya for people who cannot fast at all in their lifetime because of due to long-term illnesses. For them, it's just fidya. Fidya for one fasting, for example, the amount of Sadaqatul Fitr for every day. If you do not have money or you want to feed a person 2 times, you should feed one person 2 times, morning and evening. During Ramadan, people finishes Quran in 3 days and 10 days. It's not our case anyway. I think he's asking for Taraweeh, to finish in 10 days or 3 days, Shabina time. Is it necessary to niyya? The fasting is in the hadith from Abu Dawud. Yeah, niyya is must for the fasting, but this is good enough, you woke up for suhoor and you have intention that you're going to fast, and you have intention that you will fast tomorrow anyway before you go to bed, and you can make the for suhoor, you still continue your fasting. रोज़ेदारों को किन किन बातों से परहेज करना चाहिए? देर इज़ ए लॉन्ग लिस्ट. अच्छा, अगर रमज़ान में रोज़ा किसी वजह से कज़ा हो जाए तो इसे किस तरह पूरा करना चाहिए? रमज़ान में रोज़ा कज़ा हो जाए तो इसके मेकअप करते हैं कि भाई जैसे कज़ा होने का मतलब कि क्या तोड़ दिया या क्या, उसकी सराहत नहीं है. अगर किसी का रोज़ा छूट जाता है सफ़र की वजह से या और किसी बीमारी की वजह से और किसी उज़्र की वजह से, तो जिस तरह हम ये रोज़ा रखते हैं इसी तरह एक रोज़ा रख लें बाद में. रोज़े की हालत में खाना पकाते हुए नमक चखना जायज़ है? हाँ, अगर शोहर जो है आपका बोले तो उसमें इजाज़त है गुंजाइश है चखने की, लेकिन यह कि उसको सिर्फ ज़बान तक ही रखें. हर एक अपना अपना जायज़ा ले ले भाई, तो इसको सिर्फ ज़बान तक ही रखें, इसको जो है ना इन्हें निंगले नहीं, तो उसकी जो है इसकी इजाज़त है. अच्छा, कैन वी यूज़ टूथपेस्ट वाइल वी आर फास्टिंग? दिस इज़ ए बिग क्वेश्चनेबल क्वेश्चन और क्वेश्चन मार्क. दूसरी ये कि इसमें जो है ना कराहत से खाली नहीं है किसी के भी नज़दीक, और ख़ास तौर पर अगर इसका टेस्ट अगर आपके मुँह में चला जाए, अंदर चला जाए, तो फिर तो ये रोज़े को तोड़ भी देता है. तो इसी वजह से जो है ना, तो पता नहीं किसी ने मुझे ये बताया भी था कि वल्लाह वालम को डॉक्टर हज़रत इसकी तस्दीक करते हैं, कर सकते हैं. किसी की सर्जरी अगर होनी हो तो नेक्स्ट डे उसको जो है ना टूथपेस्ट भी मना करते हैं. सही है? अच्छा, नॉट एवरी सर्जरी, वो जो पेट वगैरह की या जो भी वो कोई ख़ास, तो उसी से उन्होंने इस्तेदलाल किया कि भाई इसका मतलब ये कि ये पेट में जाता है, इसका असर होता है, तो फिर ये रोज़े के अंदर भी असर रखेगा. तो इस वजह से जो है ये इस्तेलाल किया था. तो इस वजह से मैं, क्योंकि मुझे तो तस्दीक नहीं है, फील्ड अपनी नहीं है, तो इस वजह से जो है आप देख लें इसको. और उसका रहा मसला ये कि लोग कहते हैं कि भाई वो जॉब पे जाना होता है, उसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि भाई आप वो टंग स्क्रेपर जो होता है ना वो लेके उससे अपनी ज़बान साफ़ करें, फिर मिसवाक कर लें, तो इंशाल्लाह जो है ना वो मसला जो बू वगैरह का है वो ख़त्म हो जाएगा बगैर टूथपेस्ट के. बोल रहा यस विदाउट टूथपेस्ट भी? हाँ,
जी आदत नहीं होती ना तो मसला होता है, वो ब्रश सख्त चलता होगा। तो अगर कोई शख्स डायबिटिक है तो इसके लिए रोज़े का क्या हुक्म है, क्योंकि रोज़े की हालत में इनके शुगर कम या ज़्यादा होने का इम्कान है। यानी वही बात है, डॉक्टर से कंसल्ट करने के भाई किस लेवल की है। अगर डॉक्टर कहता है कि भाई आपके लिए सख्त नुकसानदेह है, किसी मुसलमान डॉक्टर से जो कि इसकी जैसे कि अभी बताया गया तो मुत्तकी हो, मुसलमान हो, उसको इसका इल्म भी हो कि भाई रोज़े की इंपॉर्टेंस वगैरह का, तो फिर उससे जो है मशवरा कर लें। अगर वो कहें कि आप रोज़ा रख सकते हैं तो फिर आप ट्राई कर लें, अगर नहीं रख सकते वो कहें नहीं न रखें तो फिर उसका फ़िदिया अदा करते हैं। अच्छा, किन लोगों पर रोज़ा फ़र्ज़ है और किन पर नहीं? बालिग पर फ़र्ज़ है, आज़ाद पर फ़र्ज़ है, पता नहीं ये भी सवाल आते हैं। यानी मतलब ये कि जी इफ्तारी में जल्दी करना सुन्नत है, लेकिन ये भी कहा गया है कि वक्त से पहले इफ्तार करने से बचना चाहिए, इसको सवाल ही नहीं है जो बिल्कुल सही है। खुद ही जवाब दे रहे हैं अपने सवाल का। सवाल इफ्तारी में जल्दी करनी चाहिए जब टाइम हो जाए, टाइम होने के बाद देर नहीं करना चाहिए, टाइम से पहले जल्दी नहीं करना चाहिए। बात सही है बिल्कुल कि अगर आप टाइम से पहले जल्दी करेंगे रोज़ा टूट जाएगा, तो आप दिन भर भूखे रहे उसका सब ख़त्म हो जाएगा मामला, रोज़े की कदा करनी पड़ेगी। अल्हम्दुलिल्लाह ये सवाल आते हैं तो इसका जवाब दे देगा। इसे बात आई कि भाई वेंसडे तक अगर सवाल आपके आ जाएँ वेबसाइट पर तो फिर इंशाल्लाह जुमा को जवाब देने की कोशिश की जाएगी। अल्लाह ताला हम सबको अमल के तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। लाइव क्वेश्चन आंसर करें तो फिर तो आप बस आगे बढ़ ही नहीं सकते गाड़ी।